Good evening. Welcome to the Unacademy. I'm Krishna Mohan, former Additional Chief Secretary, Government of Haryana. I belong to the 1977 batch of the Indian Administrative Service, Haryana cadre. I'm also the National Trainer and Facilitator on Ethics and E-Governance, certified by Government of India. I have served the Government of Haryana and Chandigarh Administration for almost 37 years in various capacities. Some of the prominent positions which I occupied were Collector of Rohtak District, Collector of Karnal District, and Collector of Chandigarh Union Territory. Besides that, I have also served as Home Secretary of both Haryana and Chandigarh Administration. In addition to that, I have occupied the position of Administrative Secretary in respect of a large number of departments in Haryana as well as Chandigarh Administration. So today we will be talking about a very important subject, which is ethics in public governance. Now you know that there has been a change in the system of governance. In the pre-independence era, the system of governance used to be called as the colonial system of governance. And after the independence of this country, the system of governance has come to be called as citizen-centric system of governance. So that's the essential difference. Now, since it is a citizen-centric administration, so the focus is on the citizen of this country. So all the schemes and programs which are made by the government of India or by the state governments, they are kept in mind with one single focus, that is the citizen of this country. So essentially, whatever we are doing nowadays in this country is keeping in view that the best public services may be provided to the citizen of this country. Now, talking about ethics, you know, we hear about it almost every day. And there is a public consciousness related to ethics, which is much more than what it used to be in the earlier times. And why not? Because the last few years have seen a large number of unethical activities, whether in government or in businesses. And these are many. Take the example of 2G scam, or Commonwealth scam, or coal scam. And then there is a Satyam scam. And there is an Enron scam. So there have been so many unethical activities, and media projects it, and public is quite aware about it. So therefore, ethics has come to occupy the center stage nowadays. So what is ethics? We have to understand, first of all, what is ethics before we turn on to ethics in public governance. So before we talk about it, I'm going to narrate to you three very interesting incidents. You see, what we are going to talk about today is not going to be much of theory. It is more going to be experiential learning. So let me narrate to you three things. At the outset, let me mention that one corporate house, which is regarded as the most ethical corporate entity in this country, no doubt all of you are aware, it's the Tata. And the Tata group of companies were started by J.R.D. Tata. You know, the Bharat Ratna, and it continues till today, Ratan Tata being there. So this is regarded as one of the most ethical corporate houses. So when J.R.D. Tata started this company, he used to occupy his offices, and in the office, there used to be a table and a chair, and there were two drawers in that table. One drawer contained the stationery items which were purchased from the company's account. And the second drawer contained those stationery items which were purchased from his own account, his own money. And never did he use the stationery from the company's account for doing any private work. So ethical was he. He would never use his official telephone for any private purposes. And that tradition of ethics even now continues with Ratan Tata. The second incident which I am going to tell you is about Winston Churchill.
Now, Winston Churchill, who was the premier of United Kingdom, once he went to France and his wife accompanied him. And the wife did a lot of purchasing in France. And when they came back and landed at the London airport, they were allowed to pass through the Green Channel because he was the premier. But when Winston Churchill reached his residence, he found that his wife had carried out a lot of purchasing in France. And many of these items were leviable to customs duty, which was not paid. So he immediately rang up the custom authorities and he said, jokingly, "My wife is a smuggler. Please send someone to collect the custom duty on the items which we have brought from France." So ethical was he, and he paid the customs duty. The third incident which I'm going to relate here is regarding the ICS officers. You know, the Indian Administrative Service earlier in the British era was called the ICS. So many of the ICS officers were so ethical that before retirement, the last 3 or 4 months' salary, they never used to draw from government account. They used to deposit that 3 to 4 months' salary in the government, saying that I'm not going to take this salary because during my 35 to 40 years of government service, I might have used the government stationery, government vehicle, government infrastructure, wittingly or unwittingly for my private use. And therefore, this 3 to 4 months' salary be deposited in the with the government to take care of that particular expenditure which I might have incurred from the government account. So ethical they were. So this is how ethics has been progressing in this country. But of late, as I mentioned, lot many unethical activities have been seen, witnessed by the people of this country. And therefore, ethics has come to occupy a very important place, and particularly in respect of the public governance. So let me now come to the topic of today, that is ethics in public governance. Now, what is ethics? Ethics, Hindi mein kehte hain, naitikta. Aur values, usko hum kehte hain, jeevan moolya. So hum ethics aur values ke baare mein charcha karenge, kis prakar se shasan mein ethics ki avashyakta padti hai. So I'm going to tell you two very interesting incidents which happened. One, of course, relates to the English poetry, and one relates to when I was posted as collector of Chandigarh. Now, those of you who might have read English literature, they might be aware that there was a poem written by a famous poet, Leigh Hunt. So Leigh Hunt wrote a poem. The name of the poem was Abu Bin Adam. Now, if you haven't read this poem, you can Google it and you can read this poem. It's a very small but beautiful poem. It talks about a very noble man. His name was Abu Bin Adam. So Abu Bin Adam jo tha, ek bahut hi dharmik aadmi tha. बहुत मदद करता था. जो भी उसके दरवाजे पर आता था उसकी वो मदद करता था. He was a very helpful man. And all the citizens, all the fellow men, all the countrymen, they used to come to him for seeking help. And he used to stand 24/7 helping them. So one day, Abu Bin Adam was sleeping on his bed in his room. And the window was ajar. And moonlight was coming from the window. Suddenly he was startled. Achanak utha, usne dekha ki uske bistar ke paas ek kursi ke upar ek dhaval vastra pehne hue, safed vastra pehne hue ek dev purush baithe hue the. There was an angel sitting on a chair near his bed in white robe, and he was writing something in a book. So he suddenly said, "Who is this man?" And he said, "Sir, who are you?" He said, "I am writing the names of those people who love the Lord. Main un logon ke naam likh raha hoon jo Parmatma se prem karte hain." Abu Bin Adam ne pucha, "Kya mera naam us list mein hai?"
देव पुरुष ने उस लिस्ट को देखा और उसने कहा, नहीं, आपका नाम नहीं। अबू बिन आदम को निराशा हुई, लेकिन फिर भी उसने पूरे उसके साथ हर्ष के साथ उसने कहा, कोई बात नहीं, अगर मेरा नाम उसमें नहीं भी है तो मेरा नाम एक और लिस्ट में अगर आप लिख सकें, द लिस्ट ऑफ दोज पीपल हु हेल्प द फेलो मैन एंड द कंट्री मैन क्रिएटेड बाई गॉड, बिकॉज आई ट्राई टू बी हेल्पफुल टू द पीपल, टू द सिटीजन, टू द फेलो मैन एंड कंट्री मैन हु आर क्रिएटेड बाई गॉड, परमात्मा के बनाए हुए बंदों की मैं मदद करता हूं, तो क्या आप मेरा नाम उस लिस्ट में लिख देंगे? द एंजल रोट एंड डिसअपीयर्ड, एंड नेक्स्ट डे ही अगेन केम and showed another list to Abu bin Adam. And this was the list of those people whose love God had blessed, jinko Paramatma ne ashirvaad diya. And lo and behold, aashcharyajanak ki baat, Abu bin Adam ka naam sabse pehle number par tha. To jo dusron ki madad karte hain, jo ethical rehte hain, jo Bhagwan ke banaye hue bandon ki madad karte hain, wo Bhagwan ke sabse kareeb ho jate hain. Ab it may be a story, but it has got a very strong message to convey the kind of opportunities that public servants get in helping others are immense. So all of us, when we are performing the duty as a public servant, we should try to be as helpful and as compassionate to others, as ethical to others. That is our job. So I'm reminded of 1986 ki baat hai. मैंने कलेक्टर चंडीगढ़ का कार्यभार संभाला था और चंडीगढ़ जो था उस समय एक पूरी तरह से यहां पर उग्रवादी लोग थे, पंजाब और चंडीगढ़ में टेररिज्म पीक पर था। उस समय मैंने कार्यभार संभाला 1986 में, लगभग 6 साल रहा मैं यहां का कलेक्टर। तो जिस दिन मैंने कार्यभार संभाला उसी दिन लोकल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वो मेरे पास आए, उन्होंने कहा, कृष्णमोहन जी, डीसी साहब, द कलेक्टर इज नॉर्मली कॉल्ड एज डेप्यूटी कमिश्नर इन दिस पार्ट ऑफ द कंट्री। ही सेड, डीसी साहब, आई एम गोइंग टू अ प्लेस कॉल्ड मनी माजरा, विल यू लाइक टू अकंपनी मी? आई डिसाइडेड टू अकंपनी हिम बिकॉज आई थॉट इट विल गिव मी एन अपॉर्चुनिटी टू मीट द पीपल ऑफ चंडीगढ़। सो आई वेंट टू मनी माजरा अलॉन्ग विथ हिम, एंड डू यू नो व्हाट हैपेंड देयर? ऑन द डायस वी वर सिटिंग, and then Jagannath Kaushal, the member of parliament, he was a very noble man, and he had remained the former governor of many states, and he was union the law minister also. So he got up and he said, bhaiyo aur behno, ye aapke naye collector hain. Aur fir meri taraf mukhatib hokar bole, dc sahab, aap ek public servant hain aur aapki kalam mein taqat hai, aur us kalam ki taqat ka istemal karke aap logon ka bhala kar sakte hain, और जब आप लोगों का भला करेंगे तो लोग आपको दुआ देंगे, और वो दुआ और आशीर्वाद आपको बिल्कुल मुफ्त मिलेगा। उसके लिए आपको पैसे नहीं खर्च करने पड़ेंगे, बल्कि उल्टा सरकार आपको उसके एवज में सैलरी भी देगी। तो कहने लगे, इससे बढ़ के विन विन सिचुएशन क्या हो सकती है जो एक पब्लिक सर्वेंट को मिलती है? पब्लिक सर्वेंट की कलम में ताकत है, जिससे वो फाइलों पर दस्तखत करेगा, और फाइलों पर दस्तखत करके वो लोगों का भला कर सकता है, और जब लोगों का भला करेंगे तो लोग दुआ देंगे, और वो दुआ बिल्कुल मुफ्त मिलेगी, बल्कि उल्टा सरकार उसके बदले में सैलरी भी आपको देगी। आई नेवर फॉरगॉट दैट। आई मेड इट एज ए ग्रेट प्रिंसिपल ऑफ माई लाइफ, एंड दैट इज वॉट इज एक्सपेक्टेड ऑफ ए पब्लिक सर्वेंट, दैट ही नीड्स टू बी एथिकल। बट वॉट इज एथिक्स इन द कंटेस्ट ऑफ पब्लिक सर्वेंट, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो। नरेंद्र मोदी, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, ऑल्सो whenever he addresses the civil servants, you know, he always says ki public servant jo hai files nikalte hain, unka ye kaam hai files par dastakat karna, aur file shabd ke ko agar jo 4 letters hain unko aap rearrange kar dijiye to file kya ban jata hai? Life. The life of a citizen, behind every file there is a life of a citizen, the same citizen which I told you, citizen centric system of administration. तो जब भी कभी फाइल निकालें, आप ये ध्यान रखें कि इस फाइल के पीछे किसी न किसी सिटीजन की लाइफ जो है जुड़ी हुई। तो अगर आप ये सोच के करेंगे तो हमेशा सही फैसला आप करें। तो ये जो है पब्लिक सर्वेंट जो है, इसकी बहुत महत्वपूर्ण इकाई है
सरकार की सारे स्कीम्स और प्रोग्राम्स जो हैं वो पब्लिक सर्वेंट इंप्लीमेंट करते हैं। तो अब हम पब्लिक सर्वेंट की तरफ आने से पहले हम एक बात चर्चा कर लें कि एथिक्स और वैल्यूज होता क्या है। तो देखिए, मुझे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा याद आता है। आप सबने शिव खेड़ा का नाम सुना होगा। तो शिव खेड़ा एक मोटिवेशनल स्पीकर है, एक ऑथर है। तो शिव खेड़ा एक बार सिंगापुर गए और सिंगापुर में जब वो हवाई जहाज से उतरे तो उन्होंने एक कैब ली, एक टैक्सी हायर करी। एंड ही टोल्ड द टैक्सी ड्राइवर टू टेक हिम टू ए पर्टिकुलर ऑफिस इन सिंगापुर। नाउ दैट टैक्सी ड्राइवर डिड नॉट नो द एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर ऑफिस। ही हैड अ रफ आइडिया वेयर दैट ऑफिस वाज सिचुएटेड। सो ऑन द वे Shiv Khera and the taxi driver started talking about India and Singapore. And when the taxi reached a group of multi-storied buildings where the taxi driver presumed that that office was situated, even then, since he did not know the exact location of that office, he had to make several rounds of those multi-storied buildings before he could pinpoint that particular office where Shiv Khera was to go. So, ant mein, jab us office ke samne taxi ruki, तो शिव खेड़ा कार से उतरे तो टैक्सी मीटर जो थी, रीडिंग थी, उसने जो है $11 उसमें दिखाई पड़ रहा। तो शिव खेड़ा ने $11 निकाला एंड ही वॉज अबाउट टू हैंड ओवर द मनी टू द टैक्सी ड्राइवर। एंड द टैक्सी ड्राइवर सेड, नो सर, $10। तो शिव खेड़ा सेड, बट योर मीटर इज शोइंग $11। एंड देन द टैक्सी ड्राइवर सेड, सर, आई एम अ टैक्सी ड्राइवर एंड आई एम एक्सपेक्टेड टू नो ईच एंड एवरी लोकेशन इन दिस सिटी। That's my job. And sir, if I had come straight away to this office without losing any time, it would have actually cost you just $10. Because of my ignorance, I took lot more time and I took extra mileage. And you cannot be faulted on account of my ignorance. And therefore, if I charge you $11, I would be committing one of the most unethical acts on this earth. And that I would not like to do before a foreigner. I represent my country, the country of Singapore. I would not like to be unethical before a foreigner. I may not be holding a diplomatic passport on behalf of the government of Singapore, and yet I am the ambassador of Singapore. So therefore, please pay me only $10. Now, Shiv Khera ashcharchakit rahe gaye. Aur jab wo India wapas aaye, to unhone iske bare mein charcha kari. Unhone kaha ki wo taxi driver, uske man mein जो वैल्यू सिस्टम और एथिक्स था वो इतना हाई था और उसका कंट्री के प्रति, जो अपने देश के प्रति जो है, जो पेट्रियोटिज्म था, नेशनलिज्म था, वो इतना हाई था जो कि शायद देखने को नहीं मिलता है। एंड ही सेड कि वो टैक्सी ड्राइवर शायद पढ़ा लिखा भी नहीं था। मे बी ही माइट बी एजुकेटेड ओनली अप टू ए सर्टेन स्टैंडर्ड्स एंड येट ही पजेस्ड अ सर्टेन वैल्यू इनसाइड हिम। Now, this value is the firm belief or conviction which we have inside. All of you have got a number of values inside you. Value ka matlab hota hai, ek firm belief, ek conviction. Now, the value which that taxi driver possessed, which he demonstrated before Shiv Khera, was honesty. And just like honesty, there are a large number of values in this country, in this world. They can be compassion, they can be sympathy, they can be empathy, they can be discipline, they can be cooperation, they can be forgiving others, they can be seeking forgiveness, truthfulness, non-violence. Ye sab values hain. To value jo hai, jeevan moolya hai. Aur hum sabke andar samahit rehte hain. Every one of you has got a certain values inside you. Now let us understand what is ethics. Now, when these values are in action in this world, then only they become ethics. So, in order that a value may become ethics, you have to act upon those values. Agar wo taxi driver apne andar honesty rakha raha tha aur wo demonstrate nahi karta Shiv Khera ke samne, wo ethics nahi banti. So, the definition of ethics is this: when the values are in action in this world, then they become ethics. Or in other words, the play of values in this world is called ethics. So value is the cause, ethics is the effect.
And if you start acting on a day-to-day basis, on the basis of the value-based emotion within, then it is said that you are behaving ethically. So that is ethics and values. Now, value is always positive. It can never be negative. And it is that goodness inside every one of us. This is what Jagannath Kaushal said, that every public servant must have that goodness. Goodness of compassion, goodness of helping others, goodness of sympathy, goodness of empathy. These things are required in public governance. So therefore, this particular value system is always positive and they are deep inside every one of us. Now, this is that goodness, and sometimes that goodness does not come out. You don't start using those values. It remains hidden. It remains hidden because of a three-letter word in English. Kyun andar reh jaati hai, kabhi kabhi bahar nikal ke nahi aati wo values. Aapke andar hai, aisa nahi ki value nahi hai, par wo nikal ke nahi aati. Aur uski wajah hoti hai teen akshron ka ek shabd, jisko hum log kehte hain ego. E-G-O. Ego ki wajah se hamare andar ki achhai kabhi kabhi nikal kar nahi aati. Ego is also can be expressed by a single-letter word, and that is I. So ego is aham ya ahankar ya main. So aham ya main, jisko hum ego ya I kehte hain. So ethical journey kab start hoti hai? When you travel from I to V. V means hum. Jab aap apne bare mein na sirf sochein balki sare stakeholders ke bare mein sochein, tab aap ethical journey ki or chalte hain. And who are the stakeholders? In your family, it's your wife, it's your father, it's your mother, it's your spouse, it's your grandparents. And in your workplace, jab aap kisi na kisi job mein jayenge, at your workplace, who are your stakeholders? It is your colleagues, it is your subordinates, it is the public, it is your boss, it is your supplier, it is your contractors, it is your manufacturer. Jitne log aapse milne aate hain, wo aapke stakeholders. So when you start thinking about every one of them, then you are performing an ethical journey. So ethics starts when you travel from I to V. Isko hum Hindi mein keh sakte hain. Aham se hum ki or jab yatra ki or prasthan karte hain, to aap ethical journey ki or. To ye jo I se V ki jo yatra hai, गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए बहुत आवश्यक होती है. द गवर्नमेंट सर्वेंट इंस्टेड ऑफ कन्फाइनिंग हिमसेल्फ ओनली टू द कमांड एरिया ऑफ आई, ही शुड कम आउट ऑफ दैट एंड स्टार्ट थिंकिंग अबाउट द सिटीजन ऑफ द कंट्री बाय डूइंग बीइंग गुड टू देम, बाय बीइंग हेल्पफुल टू देम, बाय बीइंग कंपैशनेट टू देम. सो वी विल टॉक अबाउट दिस एथिक्स इन पब्लिक गवर्नेंस इन स्लाइटर मोर डिटेल, बट लेट मी फर्स्ट ऑफ ऑल ऑल्सो मेंशन वन और टू मोर फैक्ट्स अबाउट इट. तो शिव खेड़ा ने कहा कि वो ड्राइवर जो था, उस शायद उसने पढ़ा लिखा भी इतना नहीं होगा, लेकिन फिर भी उसके अंदर वो वैल्यू सिस्टम था. तो समटाइम्स वी से दैट एथिक्स आर कॉट एंड दे नीड नॉट बी टॉट. दे आर कॉट. संस्कारों से मिलते हैं एथिक्स. कौन कौन से सोर्सेस हैं जहां से एथिक्स मिलते हैं? हमारे माता पिता, हमारे गुरुजन, हमारे फ्रेंड्स, सोसाइटी, धार्मिक पुस्तकें, समाज और नेचर. ये सारी चीजें जो हैं, इनसे हमको एथिक्स के बारे में और वैल्यूज के बारे में पता चलता. तो वी कैच दीज एथिक्स विटिंगली अनविटिंगली. अगर हमारे पेरेंट्स एथिकल हैं तो बच्चा भी जो है उसके एथिकल होने की संभावना कहीं ज्यादा है, और अगर पेरेंट्स अनएथिकल हैं तो बच्चे के भी अनएथिकल होने की संभावना. तो एथिक्स आर कॉट at the very young stage. आपको याद होगा कि बचपन में हम लोग को moral education पढ़ाया जाता था. अब स्कूलों में moral education के बारे में चर्चा नहीं होती है, लेकिन आजकल के समय में जबकि unethical activities इतनी बढ़ चुकी हैं, moral education का अपना एक महत्व है. So now coming to that, the sources from where we catch these ethics, one of the source, as I said, was nature. Nature is regarded as one of the biggest ethical entities on this earth. Nature has all the values. What are those values? Nature is helpful. Nature is compassionate. Nature is giving. Nature gives us oxygen. Nature gives us food grains, fruits, vegetable, water.
इट फॉरगिव्स अस फॉर एवरीथिंग, हम कितना ही उसके खिलाफ चले लेकिन हमें फिर भी माफ कर देती। ये सब एथिकल एंटिटी की क्वालिटीज होती है। तो नेचर इज वन ऑफ द बिगेस्ट एथिकल एंटिटी। नेचर गिव्स अस ऑक्सीजन। नाउ इफ एनीवन फॉल्स इल एंड ही गोज टू द हॉस्पिटल, ही हैज टू परचेज ऑक्सीजन। ऑक्सीजन डज नॉट कम फ्री ऑफ कॉस्ट, बट थ्रू आउट आवर लाइफ टाइम नेचर गिव्स अस ऑक्सीजन फ्री ऑफ कॉस्ट टिल वी डाई। Now supposing a person was to survive up to the age of 65 years, do you have any idea how much oxygen in rupee terms does the nature give to each one of us? Scientists have calculated that with every breath of air we get oxygen, and if you multiply it by the cost of oxygen, that comes to be the total amount of oxygen which nature gives to each one of us. Do you know how much is it? The amount of oxygen in rupee terms that every one of us gets from nature is 5.5 crores of rupees till the age of 65 years. जीवन के दौरान जो हमारे को नेचर है, प्रकृति है, 5.5 करोड़ रुपए की ऑक्सीजन मुफ्त देती है, बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, बिना किसी कॉम्पेंसेशन के। तो ये जो चीज है, ये एक महत्व चीज है, महत्वपूर्ण है। इसके अलावा नेचर हमें और भी बहुत कुछ देती है, फूड ग्रेन्स देती है, फ्रूट्स देती है। तो एथिक्स की एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है, एथिक्स इज गिविंग विदाउट एक्सपेक्टेशन इन रिटर्न। अगर आप किसी का भला करते हैं लेकिन आप उससे कुछ अपेक्षा करने लगते हैं तो एथिक्स नहीं होगा, इट इज एन अनएथिकल एक्टिविटी। सो द इंपॉर्टेंट थिंग इन एथिक्स इज स्टार्ट गिविंग टू अदर्स विदाउट एक्सपेक्टेशन इन रिटर्न। सो दैट इज एन इंपॉर्टेंट। द सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इन एथिक्स इज ethics is also taking. You see, lot many things are given to us by different people. हमारे माता पिता से हमको मिलती है, हमारे गुरुजन से मिलता है, हमारे फ्रेंड से बहुत कुछ हमको मिलता है. They give lot of things to us and we take them. The important thing to you have to remember is ethics is also taking, but it should be done with an attitude of gratitude. कृतज्ञता का भाव होना अत्यंत आवश्यक है. हम में से कितने लोग अपने माता पिता को धन्यवाद देते हैं या गुरुजन को धन्यवाद देते हैं और उनसे कहते हैं कि हे माँ, आपने हमारे लिए बहुत कुछ किया है, आज जो कुछ हैं हम आपकी वजह से, नहीं करते। तो एथिक्स के अंदर जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है, कृतज्ञता, एटीट्यूड ऑफ ग्रैटिट्यूड। तो दीज टू थिंग्स इफ यू कीप इन माइंड एंड स्टार्ट डूइंग गुड टू अदर्स, देन यू विल बी परफॉर्मिंग एन एथिकल जर्नी। नाउ नेचर और ह्यूमन बींग्स में फर्क यही तो है, नेचर गिव्स फॉरगिव्स। इतनी ही उसके खिलाफ आप बात चलिए, उसके एक्सेसेस उसके कमिट करिए, पर फिर भी माफ करती है नेचर। सो नेचर गिव्स एंड फॉरगिव्स एंड वी ह्यूमन बीइंग्स गेट एंड फॉरगेट। यही डिफरेंस, हमको इतना सब कुछ मिलता है लेकिन हम उसको भूल जाते हैं। तो इसलिए कृतज्ञता रखिए और लोगों की ज्यादा से ज्यादा मदद कीजिए। नाउ वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट सेंट्स ऑफ दिस कंट्री हैज बीन गुरु नानक। गुरु नानक belong to Punjab, he is regarded as a saint all over the world. So Guru Nanak ke do shishya hote the, Bala aur Mardana. So Bala aur Mardana unke sang rehte the hamesha. Ek baat ki baat hai ki Guru Nanak aur Bala aur Mardana ek gaon mein gaye. Us gaon mein sirf ethical log baste the, yani jinke paas values thi. They were very compassionate, very helpful, very truthful, non-violent. 24/7 अपने नेबर्स के लिए खड़े रहते थे, सारी अच्छाइयां उनमें भरी हुई थी। रात को उन्होंने गुरु नानक और बाला और मर्दाना को खाना खिलाया। सुबह जब उठ के गुरु नानक वहां से चलने लगे उस गांव से, तो उन्होंने उस गांव को जहां सारे अच्छे लोग बसते थे, गुरु नानक ने शाप दिया। ही गेव ए कर्स टू दैट विलेज एंड ही सेड उजड़ जाए यह गांव, लेट दिस विलेज बी डिसइंटीग्रेटेड। बाला और मर्दाना का चेहरा सफेद हो गया, उन्होंने कहा गुरुदेव को क्या हो गया, अच्छे लोग हैं, एथिकल लोग हैं, हमारे को खाना खिलाया है, सबकी मदद करते हैं और उनको जो है उजड़ जाओ, ये इसका शाप दे रहे हैं। परंतु उनकी हिम्मत नहीं हुई पूछने की। अगले दिन वो एक दूसरे गांव में गए और इस गांव में जितने लोग बसते थे वो लंपट, मवाली, बदमाश, गुंडे, क्रिमिनल्स, और यहां पर भी रात को खाना खाया गुरु नानक ने। और सुबह जब उठ के उस गांव से चलने लगे तो गुरु नानक ने आशीर्वाद दिया उस गांव और कहा बसा रहे यह गांव। अब बाला और मर्दाना देवर सरप्राइज्ड, लेट दिस विलेज रिमेन इंटैक्ट,
He said, what has happened to Gurudev? Good people, he is giving a curse. And the bad people, he is giving them a blessing. So then they asked Gurudev, Gurudev, aapne aisa kyun kiya? Achhe logon ko shaap, bure logon ko vardaan. And then Guru Nanak explained, unhone kaha, wo jo gaon jahan achhe log baste the, ethical log baste the, agar wo gaon ujad jata hai, to jitne log us gaon mein baste hain, उनको निकलकर पूरे भारत वर्ष में फैल जाना पड़ेगा. कोई मध्य प्रदेश जाएगा, कोई तमिलनाडु जाएगा, कोई जम्मू एंड कश्मीर जाएगा, कोई बिहार जाएगा, कोई गुजरात जाएगा. वो पूरे भारत वर्ष में फैल जाएंगे और उनके माध्यम से उनकी अच्छाई, क्योंकि वो अच्छे लोग हैं, उनके माध्यम से वो अच्छाई और एथिक्स और वैल्यूज भी फैलेंगे. और यही मैं चाहता हूं कि पूरे भारत वर्ष में लोग एथिकल हो जाएं. तो मैं नहीं चाहता कि अच्छे लोग केवल एक ही गांव में रुके रहें, वो पूरे भारतवर्ष में अपनी सुगंध और कस्तूरी को बिखेरे. इसलिए मैंने उनको शाप दिया. और जिस गांव में लोग बदमाश, गंदे, अनएथिकल लोग बसते थे, मैं नहीं चाहता कि उनका प्रभाव दूसरे लोगों पर पड़े. इसलिए मैंने उनको आशीर्वाद दिया, बसे रहो यहीं पर, बाहर मत निकलना, क्योंकि अगर तुम बाहर निकलोगे तो तुम्हारा प्रभाव दूसरों पर पड़ेगा और मैं ये नहीं चाहता कि तुम्हारा दुष्प्रभाव लोगों पर पड़े. इसीलिए मैंने उनको आशीर्वाद. तो गवर्नमेंट सर्वेंट, पब्लिक सर्वेंट जो हैं, वो भी उसी प्रकार से एथिकल लोग हैं जिनका प्रभाव पूरे भारत वर्ष में फैलता है. क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट्स जो हैं, ट्रांसफरेबल जॉब होता है, उनकी पोस्टिंग अलग अलग जगह होती है. जब भी वो जाते हैं तो उनके माध्यम से जो वो अच्छाई है, एथिक्स है, वैल्यूज है, वो फैल सकती है. तो इसलिए गवर्नमेंट सर्वेंट्स के कंटेक्स्ट में एथिक्स और वैल्यूज बहुत ज़्यादा महत्व रखती है. तो अगर गवर्नमेंट सर्वेंट्स अच्छे होंगे, एथिकल होंगे, हेल्पफुल होंगे, कंपैशनेट होंगे, तो जाहिर है कि पब्लिक सर्विस डिलीवरी भी अच्छी होगी. और जब पब्लिक सर्विस डिलीवरी अच्छी होगी तो सिटीजन जो है वो भी संतुष्ट होगा. और सही मायने में हम सिटीजन सेंट्रिक सिस्टम ऑफ गवर्नेंस की ओर चल पड़ेंगे. तो दैट वॉज अबाउट एथिक्स. नाउ आई एम गोइंग टू शेयर सम ऑफ माई PPTs. And we will talk further about ethics in public governance. So before I come to the main PPTs on the subject, here is an important announcement. The Unacademy Civil Services Championship. So it is the India's largest scholarship test curated by the top educators of India for UPSC prelims 2021. It is on 13th June from 10 a.m. to 12 p.m. and the top 1 to 50 rankers will get guidance from the top UPSC CSE mentors. So here is a chance for you to avail. So don't lose this chance. And the registration link is available in the description. So let me now come to the topic of today, and that is ethics in public governance. Now, the meaning of ethics. Ethics is the study of right and wrong and how to tell the difference between them. And since ethics also means people's belief about what is right and what is wrong behavior, therefore it can also be called as a study of the morals. And you know, ethics is also known as moral philosophy. Therefore, it is also a branch of philosophy that involves systematizing, defending, and recommending concepts of what is right and what is wrong concept. And it is a set of moral principles and values which governs the conduct of an individual or an organization. So ethics relates to not only individual but also an organization. For example, as I told you, Tata Group of Companies is an organization which is known to be ethical. There are many other organizations also. For example, Birla's Group of Companies, Wipro, Infosys, they are all considered to be ethical entities in the corporate world. And similarly, there are lot many ethical people in this world who may be or may not be present today. You can name Mahatma Gandhi, Swami Vivekananda. You can also talk about some people like APJ Abdul Kalam. ये सब लोग ethical लोग थे और जाने कितने scientists थे जो कि ethical थे. होमी जहांगीर भाभा, विक्रम साराभाई, सतीश धवन, लाल बहादुर शास्त्री, ये सारे लोग ethical थे. इन सब में एक value system थी.
तो एथिक्स कैन बी इन रिलेशन टू एन इंडिविजुअल एंड ऑल्सो एन ऑर्गेनाइजेशन. तो एथिक्स इज नथिंग बट डूइंग द राइट थिंग. एथिक्स इज डूइंग द राइट थिंग इन ए सिचुएशन ऑफ डायलेमा. जब कभी डायलेमा आता है, डायलेमा माने दुविधा आती है, और जीवन में, वर्क प्लेस में भी और घर में भी ऐसे कई सिचुएशंस आती हैं जब आपके लिए यह निर्णय करना मुश्किल हो जाता है कि आप इधर जाएं या उधर जाएं. दीज सिचुएशंस आर कॉल्ड एज एथिकल डायलेमास. देयर मे बी ऑल्सो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, जहां पर कि दो तरफ जा सकते हैं आप और इसमें दोनों में कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, तब आप ये नहीं समझ पाते कि मेरे लिए राइट रास्ता कौन सा है, सही रास्ता कौन सा है. तो लॉफुल कॉन्डक्ट मे नॉट ऑलवेज बी एन एथिकल कॉन्डक्ट. प्लीज अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दिस. इट मे बी लॉफुल बट इट नीड नॉट बी एथिकल. फॉर एग्जाम्पल, इन ए क्रिकेट मैच बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका, सपोजिंग रणदीप सिंह डिलीवर्ड ए नो बॉल टू अवॉइड द सेंचुरी ऑफ सहवाग, इट मे बी लीगली करेक्ट बट इट वॉज अनएथिकल. उसने नो बॉल फेंकी ताकि वो सेंचुरी न बना सके सहवाग. ये लॉ में तो इसमें कोई खामी नहीं है. इट मे बी लॉफुल बट इट इज अनएथिकल. सो एथिक्स गोज बियॉन्ड द लॉ, मच बियॉन्ड द लॉ. सो वी विल, फॉर एग्जाम्पल, अनदर एग्जाम्पल आई विल गिव यू. यू सी द बेस्ट थिंग्स कैन बी अंडरस्टूड more by examples and practical applications. Supposing there is a speed limit, car chalane ki speed limit hai ki 50 km prati ghanta se aap speed se zyada nahi chala sakte. And supposing it says ki agar aap 50 km prati ghanta ki zyada speed par chalayenge to aapko 5000 rupaye fine bharna padega. Now someone says, well, I will drive at 100 km per hour and I will pay the fine of 5000 rupees. It may be lawful but it is unethical. क्योंकि अगर 100 किलोमीटर की स्पीड पर चलाएगा, इट रन्स इनटू द चांस ऑफ किलिंग समवन ऑन द वे. सो देयरफॉर थिंग्स मे बी लॉफुल बट नीड नॉट बी एथिकल. एथिक्स इज मच मोर बियॉन्ड द लॉ. जो समाज है हमारा, जो देश है, वो एथिक्स से चलता है. सिर्फ लॉ से नहीं चल सकता. लॉ तो बहुत बनाए जाते हैं लेकिन एथिक्स ज्यादा बात. तो वैल्यू और एथिक्स क्या होती है, ये मैंने पहले भी आपसे कहा था. Values are the cause, ethics is the effect. If one operates in a given instance from a value emotion within, then the outward action will tend to be ethical. Taxi driver जो था, उस taxi driver के अंदर honesty जो थी वो value थी, और उसका effect क्या हुआ, उसने उस शिवखेड़ा से कहा कि आपको $11 नहीं देने हैं, $10. Ethical conduct हो गया. Ethics जो है वो effect है, वैल्यू जो है वो कॉज है. एंड वैल्यू आर द रूट्स. फॉर एग्जाम्पल, आप राइट साइड को देखिए, एक पेड़ जो है, उस पेड़ की जो जड़ है वो जो है वैल्यूज है, और जो पेड़ की पत्तियां और डालिए हैं वो उसकी एथिक्स कहलाएंगे. जितनी ज्यादा मजबूत जड़ होगी, उतनी ही मजबूत जो है पेड़ होगा, उसकी पत्तियां होंगी, उसकी डालियां होंगी. सो वैल्यू इज बिटवीन माई सेल्फ एंड माई इनर सेल्फ. अपने अंदर जो अंतरात्मा बैठी है, उससे आप जब एक समझौता कर लेते हैं कि भाई मैं ऑनेस्ट रहूंगा, मैं ट्रूथफुल रहूंगा, मैं किसी को धोखा नहीं दूंगा, मैं डिसिप्लिन रहूंगा, तो वो वैल्यू होती. तो वैल्यू इज बिटवीन यू एंड योर इनर सेल्फ. एंड एथिक्स इज बिटवीन यू एंड एवरी अदर ह्यूमन बीइंग इन दिस वर्ल्ड. आपके और दूसरे लोगों के बीच में जो संबंध है वो एथिक्स है. और आपके अपनी अंतरात्मा के साथ जो आपने समझौता किया हुआ है, एक संबंध बनाया है, वो वैल्यू से. वैल्यू इज द कॉज, एथिक्स इज द एफ. व्हाई एथिक्स, क्यों एथिक्स करें, जरूरत क्या है? इट इज टू इंप्रूव अकाउंटेबिलिटी. पब्लिक सर्विस में, पब्लिक गवर्नेंस में अकाउंटेबिलिटी होना जरूरी है. जो लोग डिलीवर करते हैं, पब्लिक सर्वेंट्स हैं, गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, उनको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा, उनको अकाउंटेबल होना पड़ेगा एक्सपेंडिचर में, लोगों के प्रति, गवर्नमेंट के प्रति उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी करनी होगी. जो उनको जॉब दिया गया है उस पर उनको खरा उतरना पड़ेगा. तो ये अकाउंटेबिलिटी कैसे आएगी? बेटर अकाउंटेबिलिटी तभी आएगी जब एथिकल होगा. अगर एथिकल के बजाय अनएथिकल हो जाए तो ही विल बिकम हाईली इररिस्पॉन्सिबल. तो फॉर एथिक्स, फॉर अकाउंटेबिलिटी, यू नीड ethics. Similarly,
फॉर बेटर गवर्नेंस यू नीड एथिक्स. अच्छी गवर्नमेंट तभी चलेगी जब गवर्नमेंट सर्वेंट एथिकल होंगे. यही तो मैं कह रहा हूं जो जगन्नाथ कौशल ने मेरे से कहा कि आप अगर लोगों का भला करेंगे तो लोग आपको दुआ देंगे, अगर बेटर गवर्नेंस होगी तो लोग आपको आशीर्वाद देंगे. तो एथिक्स अगर आप में अंदर होगी, आप हेल्पफुल होंगे, कंपैशनेट होंगे, सिंपैथेटिक होंगे, एम्पैथेटिक होंगे, तो गवर्नेंस भी इंप्रूव कर जाएगी. देन इट इज फॉर इकोनॉमिक ग्रोथ ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन और ए कंट्री. एथिक्स इज इंपॉर्टेंट फॉर इकोनॉमिकल ग्रोथ. अगर अनएथिकल लोग हो जाएंगे तो इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगी? बिकॉज अनएथिकल पीपल विल देन इंडल्ज इन करप्शन एंड देयर विल नॉट बी एन इकोनॉमिकल ग्रोथ. सिमिलरली फॉर इंप्रूविंग इंटीग्रिटी यू रिक्वायर एथिक्स एंड टू मिनिमाइज करप्शन. करप्शन को कम से कम करने के लिए भी एथिकल होना आवश्यक है. तो एथिकल प्रैक्टिसेस क्या होती? डोंट डू एनीथिंग अनबिकमिंग ऑफ योरसेल्फ एज एन ऑफिसर. गवर्नमेंट सर्वेंट को कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिसके कारण वो अनबिकमिंग कहा जाए. एंड गवर्नमेंट सर्वेंट मस्ट बी अपडेटेड विथ रेलिवेंट रूल्स. गवर्नमेंट ऑफिसर को रूल्स का पता होना चाहिए, रेगुलेशंस का पता होना चाहिए, प्रोसीजर्स का पता होना चाहिए ताकि वो डिलीवर कर सके. तो एथिक्स के अंदर सिर्फ ऑनेस्टी इंटीग्रिटी नहीं आती है. प्लीज अंडरस्टैंड, मेनी पीपल थिंक दैट एथिक्स मीन्स बाय रिमेनिंग ऑनेस्ट, बट आई एम गोइंग टू टेल यू दैट एथिक्स इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट डज नॉट मीन ओनली ऑनेस्टी एंड इंटीग्रिटी, इट इज मच मोर. And I'm going to tell you what exactly is needed, but I will mention briefly here. An ethical government servant should not only be honest or have integrity, but he should be efficient, he should be effective, he should be productive, and he should deliver. Only then he is ethical. Western world mein ethics ki definition hi badal di gayi. Wahan efficiency ko hallmark mana jata hai ethics ke liye. ऑनेस्टी नहीं है. ऑनेस्टी आवश्यक है लेकिन इट इज जस्ट अ नेसेसरी कंडीशन, इट इज नॉट ए सफिशिएंट कंडीशन. सो देयरफॉर यू नीड टू बी अवेयर ऑफ द रूल्स, रेगुलेशंस एंड प्रोसीजर्स सो दैट यू आर इफेक्टिव एंड एफिशिएंट एंड डोंट बी बायस्ड. पक्षपात नहीं होना चाहिए. गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए एथिकल प्रैक्टिस एक बहुत जरूरी है कि वो पक्षपात ना करे, इक्विटी रखे, जस्टिस रखे एंड डू नॉट मिस यूज ऑफिशियल पोजिशन फॉर सेल्फ गेन. अपने हित के लिए या अपने परिवार के लिए या अपने लोगों के जानने वाले लोगों के लिए आप काम ना करें जो कि मिसयूज माना जाए. जो लीगल काम है सारे करिए लेकिन मिसयूज मत करिए. ऑफिशियल पोजीशन फॉर सेल्फ गेन, अपने आप को फायदा पहुंचाने के लिए अगर कोई काम होता है वो अनएथिकल. सिमिलरली डोंट बी इनडिसाइसिव. जो आदमी फाइल ही नहीं दस्तखत करेगा, इनडिसाइसिव होगा, वो एथिकल कैसे होगा? मैंने आपसे अभी आपको बताया था कि एथिक्स मींस एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस. अगर कोई आदमी फैसला ही नहीं लेगा फाइल पर, इनडिसाइसिव होगा, तो इफेक्टिव कैसे होगा, एफिशिएंट कैसे होगा? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू शुड टेक क्विक डिसीजंस. ए गवर्नमेंट सर्वेंट मस्ट टेक क्विक डिसीजंस एंड ही शुड बी फेयर एंड ही शुड बी ट्रांसपेरेंट इन डीलिंग्स. फेयर होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए. ये सारी क्वालिटीज जो है आप जानते हैं किसके अंदर आती है? गुड गवर्नेंस के. तो गुड गवर्नेंस का कंसेप्ट हमारे पास जो आया है जिसके 8 इंग्रेडिएंट्स होते हैं, मैं उसके बारे में थोड़ी देर में आपके सामने चर्चा करूंगा कि गवर्नमेंट सर्वेंट को एथिकल होने के लिए गुड गवर्नेंस का हर हालत में पालन करना चाहिए, तभी डिलीवरी बेहतर हो पाएगी. अल्टीमेटली इट इज सिटीजन सेंट्रिक सिस्टम, हमें सिटीजन के लिए रखना है, काम करना है. तो वो डिलीवरी कैसे इंप्रूव होगी? गुड गवर्नेंस. तो उस टैक्सी ड्राइवर ने ऑनेस्टी जो है एक्सरसाइज करी चिवखेड़ा के साथ. सिमिलर टू ऑनेस्टी देयर इज आल्सो अनदर टर्म कॉल्ड इंटीग्रिटी. तो इंटीग्रिटी इज द क्वालिटी ऑफ हैविंग अ सेंस ऑफ ऑनेस्टी एंड ट्रूथफुलनेस इन वंस एक्शन. जो भी करे सच्चाई से करे. डू व्हाट यू से एंड से व्हाट यू डू. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है. जो आप कहते हैं वो करिए और जो आप कहते हैं, जो आप करते हैं वही कहिए. तो ये दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है. आपके अंदर जो है वही बाहर होना चाहिए. वॉट एवर इज इनसाइड यू इट शुड बी आउटसाइड. इसको हम हिंदी में कहते हैं कथनी और करनी में फर्क नहीं. वॉट एवर यू से
you should do. So integrity is a very important ingredient in government servant. So the integrity में दो चीजें होती हैं, एक होती है belief, एक होती है behavior. तो belief वो होती है जिस पर आप विश्वास करते हैं, जो आप कहते हैं, और behavior क्या होता है, जो आप करते हैं. तो कहने और करने के बीच में जो ये खाई है, ये इंटीग्रिटी गैप है. तो दिस इंटीग्रिटी गैप शुड बी द मिनिमम. जितना ज्यादा ये बढ़ जाएगा, इसका मतलब है आप कह कुछ रहे हैं और कर कुछ रहे हैं. परसों पहले एक प्रोग्राम टीवी पर आता था जिसमें शेखर गुप्ता जो थे किसी न किसी विशेष व्यक्ति का इंटरव्यू लेते थे एक गार्डन में, एक पार्क में. उसका नाम होता था प्रोग्राम का वॉक द टॉक. इंटीग्रिटी इज नथिंग बट वॉक द टॉक. जो कहें वो आप करें. वॉट एवर यू टॉक यू शुड वॉक, दैट इज इंटीग्रिटी. तो इंटीग्रिटी इज मैचिंग योर बिलीफ सिस्टम टू योर एक्शंस, दैट इज योर एक्सटर्नल विद द इंटरनल. सो ऑर्गेनाइजेशन की इंटीग्रिटी क्या है, जिस भी जहां आप काम करें, एक प्राइवेट कंपनी में करें, गवर्नमेंट पीएसयू में करें, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में करें, आपकी इंटीग्रिटी से ही बनेगी उस ऑर्गेनाइजेशन की इंटीग्रिटी. सो द इंटीग्रिटी ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन इज रिकॉग्नाइज्ड फ्रॉम द इंटीग्रिटी ऑफ इट्स एम्प्लॉइज. अगर एम्प्लॉइज इंटीग्रिटी उनकी एक्सरसाइज करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन में भी इंटीग्रिटी. टाटा के अंदर यही तो है. टाटा में हर मुलाजिम जो है वो एक सर्टन वैल्यू सिस्टम पर चलता है, और इसीलिए टाटा को आज के समय में सबसे इंपॉर्टेंट एथिकल एंटिटी माना जाता है. एंड इंटीग्रिटी इंप्रूव्स ट्रांसपेरेंसी एंड फेयर प्रैक्टिसेस. तो ये जो इंटीग्रिटी आने से फिर लोगों को ये विश्वास होता है कि ये जो कह रहे हैं पब्लिक सर्वेंट, ये जो कह रहे हैं वो करेंगे. ऐसे व्यक्ति की तरह नहीं होंगे जो कहता कुछ है अपनी स्पीचेस में लेकिन करता कुछ और. तो वॉट एवर यू से यू डू, इट एनेबल्स इन बिल्डिंग द इमेज ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. अगर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जितने भी इंप्लॉयज हैं, पब्लिक सर्वेंट्स हैं, अगर वो इंटीग्रिटी के साथ काम करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन का इमेज भी बड़ा इंप्रूव होता है. एंड एवरी मेंबर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन शुड मेंटेन एब्सोल्यूट इंटीग्रिटी. हरेक के लिए आवश्यक है एब्सोल्यूट इंटीग्रिटी, तभी देश जो है हमारा तरक्की कर पाएगा. तो प्रश्न ये उठता है कि अगर एथिक्स जो है कैच करते हैं तो ट्रेनिंग की क्या जरूरत है. आपको याद होगा मैंने कहा था ना, एथिक्स आर कॉट एंड दे नीड नॉट बी टॉट. लेकिन साइकोलॉजिस्ट ने पाया है कि अगर गवर्नमेंट सर्वेंट, पब्लिक सर्वेंट्स को समय समय पर एथिक्स के बारे में चर्चा की जाएगी तो वो समय के साथ एथिकल होते चले जाएंगे. एथिक्स हैज एन इम्पैक्ट बाय ट्रेनिंग, क्योंकि ट्रेनिंग में बार बार कहने से उनको वो बातें समझ में आ जाएंगी जो कि ऐसे चीजें हैं जिनमें उनको नहीं पढ़ना चाहिए. डिसऑनेस्टी, अनएथिकल प्रैक्टिसेस, अगर हम बार बार एग्जाम्पल्स केस स्टडीज के थ्रू बताएंगे गवर्नमेंट सर्वेंट को, मेंटर करेंगे, तो वो गवर्नमेंट सर्वेंट को समझ में आ जाएगा कि हाँ उसको उस दिशा में नहीं चलना चाहिए. तो एथिक्स मस्ट बी टॉट एंड रीइंफोर्स्ड, दे मे नॉट जस्ट हैपन. एंड ऑल ऑफिसर्स एंड एग्जीक्यूटिव्स मस्ट बी ट्रेन इन एथिकल डिसीजन मेकिंग. एंड देखिए जितने गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं, खासतौर पर ऑल इंडिया सर्विसेज एंड सेंट्रल सर्विसेज, उन सबकी एकेडमी होती है और उस एकेडमी में ट्रेनिंग होती है. और जब आप में से बहुत से लोग सिविल सर्विसेज ज्वाइन करेंगे तो उसके पश्चात आपको एक एकेडमी में जाना होगा जहां पर ट्रेन किया जाएगा. 2 साल तक उस एकेडमी में आपकी ट्रेनिंग होती है और उस एकेडमी में एथिक्स के बारे में आपके अंदर कूट कूट के भरा जाएगा. ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, ट्रांसपेरेंसी, एफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी, डिलीवरी. तो ये जो चीज है 2 साल तक चीज आती है, उसके बाद भी समय समय पर बताना जरूरी है क्योंकि लोग भूल जाते हैं. इसलिए ट्रेनिंग कोर्स एथिक्स पर होना आवश्यक है कि हर 5 साल बाद, हर 10 साल बाद लोगों को एथिक्स के बारे में बताएं. और गवर्नमेंट सर्वेंट्स के हाथ में वो चीज है जो कि साधारण सिटीजन के हाथ में नहीं होती, क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट के हाथ में पावर होता है और वो पावर का एक्सरसाइज करके लोगों का भला कर सकता है. अगर वो एथिकल एक्शन लेगा तो उसके दूरगामी परिणाम होंगे, और न सिर्फ दूरगामी परिणाम होंगे, उनके सबॉर्डिनेट जो नीचे काम करने वाले लोग हैं वो भी जब उनको देखेंगे कि वो एथिकल हैं तो वो खुद भी एथिकल होंगे और पूरे वातावरण में, पूरे ऑर्गेनाइजेशन में एथिक्स फैल सके. तो देयरफोर
Training on ethics is absolutely necessary. Mentoring of ethics is absolutely necessary. And this helps in improving the morale of the employees. अगर सीनियर आदमी एथिकल है तो नीचे आदमी को मोराल जो है बहुत हाई होता है. उससे ऑर्गेनाइजेशन यानी गवर्नमेंट, PSU, प्राइवेट सेक्टर कोई भी ले लीजिए आप, उसकी एफिशिएंसी भी बढ़ती है, प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ती है. नाउ व्हाई शुड एन ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव बी मोर एथिकल देन एन एम्प्लॉई और ए कॉमन सिटीजन. देखिए हर एक को एथिकल होना जरूरी है, साधारण सिटीजन को भी एथिकल होना चाहिए, लेकिन पब्लिक सर्वेंट या ऑफिसर या एग्जीक्यूटिव या गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए एथिकल होना ज्यादा आवश्यक है. और उसकी तीन वजह है. पहली वजह, क्योंकि ऑफिसर जो है वो रोल मॉडल, जिस प्रकार से माता पिता हमारे लिए रोल मॉडल होते हैं, उसी प्रकार से वर्क प्लेस में जो नीचे के अधिकारी होते हैं उनके लिए सीनियर अधिकारी जो है वो रोल मॉडल होता है. तो द सीनियर ऑफिसर इज ए रोल मॉडल. तो जो रोल मॉडल है उसको एथिकल होना ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि उसी को देखकर तो नीचे वाले सीख रहे हैं. अगर वो अनएथिकल हो जाएगा तो नीचे वाले भी अनएथिकल हो जाएंगे. पहला कारण. दूसरा कारण, क्यों एथिकल होना चाहिए, क्योंकि गवर्नमेंट सर्वेंट के पास बहुत पावर्स होती हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, फाइनेंशियल पावर्स. और अगर वो अनएथिकल हो जाता है तो उसका रिपल इफेक्ट जो है पूरे ऑर्गेनाइजेशन में पड़ता है, उसका जो नुकसान है पूरे ऑर्गेनाइजेशन को झेलना पड़ता है. तो इसलिए सीनियर अधिकारी, चूंकि उनके पास बहुत ज्यादा पावर होते हैं, इसलिए उनको एथिकल होना और ज्यादा जरूरी हो जाता है. और तीसरा काम, क्योंकि सीनियर अधिकारी जो है वो नीचे वाले अधिकारी का कॉन्डक्ट चेक करता है, रेगुलेट करता है उनका एथिकल बिहेवियर. तो अगर सीनियर आदमी जो है अनएथिकल हो जाएगा तो वो नीचे वाले अधिकारी का कॉन्डक्ट कैसे रेगुलेट कर सकता, नहीं कर सकता. इसलिए सीनियर अधिकारी को एथिकल होना जरूरी है. कई बार यह होता है कि हम लोग सही काम करते हैं गवर्नमेंट सर्वेंट, कई बार गलत काम करते हैं. अब देखिए क्या होता है कि जब हम गलत काम करते हैं तो हम उसको जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, उसके लिए कारण बताते हैं. नहीं देखो मैंने यह काम इसलिए किया क्योंकि वजह नंबर एक, वजह नंबर दो, वजह नंबर तीन, वजह नंबर चार. वी ट्राई टू जस्टिफाई इट बिकॉज वी नो इन आवर हार्ट दैट इट इज एन अनएथिकल एक्ट, इट इज अ रॉन्ग एक्ट. पर सही काम करने के समय आपको जस्टिफाई करने की जरूरत नहीं है. द ओनली रीजन, काइंडली सी द थर्ड लाइन, द ओनली रीजन फॉर डूइंग द राइट थिंग इज दैट इट इज द राइट थिंग. क्योंकि वो सही चीज है तो उसके लिए आपको जस्टिफाई करने की जरूरत ही नहीं है. सो हाउ डू यू डू दैट? लिसन टू द इनर वॉइस. इनर गवर्नेंस का एक बड़ा महत्व होता है और अंतरात्मा की आवाज इसको हम कहते हैं. जब भी कभी आप कोई काम करने के लिए तत्पर हो, अपनी अंतरात्मा की आवाज को सुने. इसको इनर वॉइस भी कहते हैं, इन ड्वेलर भी कहते हैं, कॉन्शियस भी कहते हैं, पोल स्टार भी कहते हैं. जब कभी भी आपको कोई काम करना हो तो अंदर से पूछिए क्या ये सही है, क्या ये गलत है. और तब उसके बाद जो है अगर आप काम करेंगे, विश्वास मानिए, अगर आप अंतरात्मा की आवाज को सुन के काम करेंगे आप कभी गलत काम नहीं. तो इसलिए ट्राई टू डू द राइट थिंग बिकॉज देन यू डोंट हैव टू जस्टिफाई इट बिकॉज एवरीवन नोन दैट दिस इज अ राइट थिंग. सो सिंपलिस्टिक मॉरल एडवाइस फॉर गवर्नमेंट सर्वेंट इज दिस: अडॉप्ट मॉरल वैल्यूज, हैव इंटीग्रिटी एंड हैव एक्सलेंट विल पावर. विल पावर माने आपके अंदर एक शक्ति होनी चाहिए कि आप गलत काम ना करें. तो अगर विल पावर स्ट्रांग होगा तो आप अनएथिकल होंगे ही नहीं. तो ये तीन चीजें जो हैं बहुत आवश्यक हैं: वैल्यू सिस्टम पर ऑपरेट करना, इंटीग्रिटी रखना. इंटीग्रिटी माने जैसे मैंने बताया जो कहें वही आप करें, दोनों में फर्क नहीं होना चाहिए, कथनी और करनी एक होनी, तभी लोग आप पर विश्वास करेंगे. और तीसरा, जीवन में प्रलोभन बहुत आएंगे. गवर्नमेंट सर्विस में, प्राइवेट सर्विस में, कोई भी पोजीशन ऑफ अथॉरिटी हो वहां पर प्रलोभन बहुत आते हैं. और जो उन प्रलोभन में चला जाता है, गिर जाता है, वो उठना उसके लिए बहुत मुश्किल होता है. इसलिए स्ट्रांग विल पावर रखिए ताकि आप उन प्रलोभनों में ना आए, चाहे वो पैसे का हो चाहे पद का हो. जीवन में याद रखिएगा सबसे महत्वपूर्ण होती है संबंध. आपका अपने माता पिता से संबंध, अपने स्पाउस के साथ संबंध, अपने रिलेशंस के साथ संबंध, अपने वर्क प्लेस पर अपने सहकर्मियों के साथ संबंध. हिंदी में कहा जाता है पद, कद और मद, इन तीनों का कोई महत्व नहीं, संबंधों का महत्व.
तो पद कद और मद, मद माने पैसा, पद माने आपकी पोजीशन, कद माने आपकी सीनियोरिटी का कोई महत्व नहीं। सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है कि आपके संबंध कैसे, वो मधुर संबंध होने चाहिए। तो पब्लिक सर्वेंट वही एथिकल कहलाता है जिसका पब्लिक के साथ मधुर संबंध। तो रिलेशनशिप जो अच्छी रखेगा, एथिकल रहेगा, प्रलोभन में नहीं आएगा, वैल्यू सिस्टम पर काम करेगा, इंटीग्रिटी रखेगा, वही आइडियल पब्लिक सर्वेंट होगा। अब आप जानते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन में जहां भी काम करते हैं सारे लोग एथिकल थोड़ी होते, बहुत सारे लोग होते हैं अनएथिकल, और उनके कारण जो है उनका दूसरों पर असर खराब पड़ने लगता है। जैसे वो गुरु नानक ने कहा था ना कि वो जो गांव जिसके अंदर अनएथिकल लोग हैं वो वहीं रहे, बाहर ना जाए, मैं नहीं चाहता उनका असर दूसरों पर फैले। तो अनएथिकल लोगों का असर दूसरों पर भी पड़ता है। तो अब आप ऐसे लोगों से कैसे निकल कर आए, ये प्रश्न अक्सर मुझसे पूछा जाता है कि जो लोग अनएथिकल हैं वो भी तो खूब तरक्की कर रहे हैं, प्रॉस्पर कर रहे हैं, तो हमें एथिकल होने की जरूरत क्या है, हम भी अनएथिकल रहेंगे। उनको मैं जवाब देता हूं, चार कारण उनको बताता हूं कि ये चार कारण जरूरी है क्यों एथिकल होना। पहला कारण, क्योंकि आप रोल मॉडल हैं, और रोल मॉडल होने के नाते ये नीचे वाले आपकी ओर देख रहे हैं, तो इसलिए आपको एथिकल होना चाहिए, पहला कारण। दूसरा कारण कि आप जो है गवर्नमेंट सर्वेंट में आए हैं या किसी भी सर्विस में आए हैं तो आप एक कॉन्डक्ट रूल से बंधे हुए हैं, और उन कॉन्डक्ट रूल्स के मुताबिक आपको एथिकल होना पड़ेगा, आप अनएथिकल नहीं हो सकते। और अगर आप अनएथिकल होते हैं, बिलीव मी यू पे ए प्राइस। जो लोग अनएथिकल होते हैं लॉन्ग टर्म में उनको कहीं ना कहीं नुकसान होता है, आज ना हो लेकिन लॉन्ग टर्म में नुकसान जरूर होगा। तो ये जो है अनएथिकल बिहेवियर, यू पे अ प्राइस। एथिकल पीपल ऑल्सो पे ए प्राइस, डोंट थिंक कि एथिकल पीपल डोंट पे ए प्राइस। एथिकल लोग में भी को भी जीवन में तरह तरह के प्राइस पे करने पड़ते हैं, लेकिन उनको जो सेटबैक होता है वो टेम्पररी होता है। अनएथिकल लोगों को जो सेटबैक होता है वो परमानेंट होता है। कितने ऑफिसर्स, पॉलिटिशियंस, चेयरमैन इस समय जेल में है और दे आर अनएथिकल बिहेवियर, एंड देयरफॉर अनएथिकल बिहेवियर लीड्स यू टू ए परमानेंट सेटबैक, वेयर एज एथिकल बिहेवियर विल मे लीड टू सम सेटबैक इन लाइफ, बट इट बी वेरी टेम्पररी, आप स्प्रिंग बैक करेंगे। हिंदी में एक कहावत कही जाती है, सत्य परेशान होता है पराजित नहीं होता। आप परेशान हो सकते हैं, पराजित कभी नहीं होंगे अगर आप सत्य के रास्ते पर चलेंगे, एथिक्स के रास्ते पर चलेंगे। विश्वास मानिए, एथिकल लोग जो हैं वो हो सकता है कभी कभी थोड़ी थोड़ी उनको कठिनाई होती है, ट्रांसफर हो जाता है गवर्नमेंट सर्वेंट का, या कभी कभी उनको खराब पोस्टिंग मिल जाती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में कभी नुकसान नहीं होता। तो जो दूसरा कारण है जो मैं कहता हूं कि एथिकल होने का, कि एथिकल पीपल मे हैव स्मॉल सेटबैक बट नेवर ए परमानेंट सेटबैक, एंड देयरफॉर यू शुड बी एथिकल। एंड थर्ड थिंग विच आई से व्हाई वी नीड टू बी एथिकल, पर्टिकुलरली इन द कंटेक्स्ट ऑफ गवर्नमेंट सर्वेंट, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट पब्लिक गवर्नेंस। तो पब्लिक गवर्नेंस के संदर्भ में मैं बात जो कर रहा हूं, गवर्नमेंट सर्वेंट या पब्लिक सर्वेंट, व्हाट हैपेंस इज दैट इफ दे बिकम अनएथिकल दे डू नॉट हैव ए गुड स्लीप। देखिए आपको लगेगा कि बड़ी छोटी सी बात मैं कह रहा हूं, लेकिन नींद ठीक आना जो है पब्लिक सर्वेंट के लिए बहुत आवश्यक चीज है। दोज हु रिमेन अनएथिकल दे नेवर गेट ए गुड स्लीप। रात को करवटें बदलते हैं, उनको डर लगता है क्योंकि मन में चोर होता है कि दरवाजे पर खटका होता है तो कौन बाहर आ गया, विजिलेंस आ गई, CBI आ गई, कोई और एजेंसी आ गई। जो एथिकल होता है वो चैन की नींद सोता है, उसको किसी से चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो जो तीसरा कारण है, जो कि आपको हो सकता है यू मे थिंक इट्स ए मंडेन रीजन, बट इट इज ए वेरी इंपॉर्टेंट रीजन, दैट एन एथिकल पर्सन ऑलवेज हैज ए साउंड स्लीप एंड ही नीड नॉट बी वरीड ऑन अकाउंट ऑफ 5 C's। And which are these 5 C's? Yaad rakhiye, what are these 5 C's in the context of government servant? One is the CVC, second is CBI, third is CAG, fourth is CIC, and fifth is courts. So, jo ethical aadmi hai, usko in C's se chinta karne ki zarurat nahi hai. Aaram ki neend so sakta. Third reason. Fourth reason why we need to be ethical. Because when you run into your second inning, jab government servant
35 या 40 साल के बाद उसकी जब रिटायरमेंट आती है तो उसको सेकेंड इनिंग्स कहा जाता है. सो व्हेन ही रन्स इनटू सेकेंड इनिंग्स एंड व्हेन ही लुक्स बैक एट हिज करियर, ही हैज ए वेरी सेटिस्फाइड फीलिंग्स इफ ही हैज रिमेन्ड एथिकल. तो जो लोग एथिकल रहते हैं उनको सेकेंड इनिंग्स में बड़ा सेटिस्फैक्शन मिलता है क्योंकि वो एथिकल रहे, और जो लोग अनएथिकल रहते हैं दे फील मिजरेबल बिकॉज दे हैव बिकम दे विल रिमेन अनएथिकल. नोबडी रिस्पेक्ट्स देम. पीपल रिस्पेक्ट ओनली दोज पीपल हु आर एथिकल आफ्टर रिटायरमेंट. देखिए, व्हाइल दे आर इन सर्विस पीपल रिस्पेक्ट इवन अनएथिकल पीपल बिकॉज दे आर होल्डिंग अथॉरिटी. देखिए, जीवन में पब्लिक सर्वेंट की दो चीजें महत्व होती हैं, एक कहलाती है अथॉरिटी और दूसरी कहलाती है पावर. अथॉरिटी इज टेम्पररी, आती जाती रहती है. अथॉरिटी कम्स फ्रॉम द चेयर विच यू ऑक्यूपाई. जिस कुर्सी पर आप बैठते हैं वो आपको अथॉरिटी देती, वो चेयर आपको देती, और वो तब तक रहेगी जब तक आप उस कुर्सी पर बैठे हैं. जिस दिन आप उस कुर्सी से हट जाएंगे अथॉरिटी गोज, बट द पावर रिमेन्स विथ यू थ्रू आउट योर लाइफ. एंड वॉट इज पावर? पावर इज द सम टोटल ऑफ टू थिंग्स. वन इज कॉल्ड योर वैल्यूज एंड द अदर इज कॉल्ड योर स्किल्स. कितनी स्किल्स और कॉम्पिटेंसीज आप में हैं लोग आपकी इज्जत करेंगे. जितने ही आपकी वैल्यू सिस्टम होंगी लोग आपकी इज्जत करेंगे. और ये पावर जो है आपको रिटायरमेंट के बाद भी लोगों से रिस्पेक्ट्स आपको मिलेगी. सो गो आफ्टर पावर विच इज परमानेंट और इट इज टेम्पररी. अनएथिकल पीपल ऑल्सो वील्ड अथॉरिटी बट पीपल डोंट रिस्पेक्ट देम. पीपल रिस्पेक्ट दोज पीपल हु हैव पावर. एंड रिमेंबर वन थिंग दैट इन दिस सोसाइटी देर आर टू टाइप्स ऑफ पीपल. दो तरह के लोग हैं, एक कहलाते हैं सिग्निफिकेंट पीपल और एक कहलाते हैं सक्सेसफुल पीपल. सक्सेसफुल पीपल आर दोज हु टेक मच मोर फ्रॉम द सोसाइटी बट गिव बैक मच लेस टू द सोसाइटी. बट सिग्निफिकेंट पीपल आर दोज हु टेक मच लेस फ्रॉम द सोसाइटी बट गिव बैक मच मोर टू द सोसाइटी. तो बी ए सिग्निफिकेंट पीपल, बी एन एथिकल पर्सन, हैव मोर एंड मोर कॉम्पिटेंसीज, have more and more value system and you will possess the real power which will get you respect from everyone even in your second innings. So the good news is in every organization there are still professionals who are ethical. Aisa nahi hai ki sare log unethical hain. There are people who. Aur inhi logon ke kandhon par organization chalta hai. Government bhi unhi logon ke kandhon par chalti hai jo ethical hote hain. अनएथिकल लोग भी बहुत हैं, ऐसा नहीं कि नहीं है, लेकिन एथिकल लोग हैं. तो गुड न्यूज ये है कि आज भी प्रोफेशनल्स हैं जो मॉरल इंटीग्रिटी से काम करते हैं. आज भी ऐसे लोग हैं जो कि पुराने हमारे बहुत सारे लोग जिनके नाम मैं लूंगा जो एथिकल रहे हैं. जैसा मैंने पहले भी कहा था, श्रीधरन द मेट्रो मैन, APJ अब्दुल कलाम, लाल बहादुर शास्त्री, सतीश धवन, विक्रम साराभाई, होमी जहांगीर भाभा, ये सारे लोग एथिकल थे और इनके बूते पर जो है वो ऑर्गेनाइजेशन चला, देश चला. तो इसलिए आप अपना रोल मॉडल उसको बनाइए जो आपकी निगाह में एथिकल है. वो हो सकता है आपके पिताजी हो सकता है आपकी माँ हो सकता है आपके ऑर्गेनाइजेशन में जहां आप कभी जाएंगे, जहां आप ज्वाइन करेंगे, कोई ना कोई आपका बॉस होगा जो कि एथिकल रहा होगा और एथिकल रहने के बाद भी सक्सेसफुल रहेगा. ये मत समझिए कि अनएथिकल लोगों को ही सक्सेस मिलती है, एथिकल लोगों को भी सक्सेस मिलती है. मेरा लार्ज नंबर ऑफ पीपल हु हैव रिमेन्ड एथिकल एंड हैव अचीव्ड सक्सेस. तो बी आफ्टर सच पीपल. नाउ कमिंग टू द एथिकल थियोरीज. एथिकल थियोरीज कभी कभी हमको क्लियर कट आंसर नहीं देती क्योंकि एथिकल थियोरीज ब्लैक एंड व्हाइट में नहीं है. इट इज नॉट कोडेड. जैसे बहुत सी चीजें, सारी चीजें कोडेड होती हैं, लॉज होते हैं, एक्ट्स होते हैं, रूल्स होते हैं, बायलॉज होते हैं, लेकिन एथिकल थियोरीज जो है वो रूल ऑफ थंब होती हैं, प्रिसेप्ट होते हैं, अप्रोचेस होती हैं. देयर इज नो थियोरी बट ओनली अप्रोचेस. इसीलिए इसको कई बार हमारे सामने असमंजस की स्थिति होती है कि हम इस तरफ जाए या उस तरफ जाए. एथिक्स क्या है, क्या राइट है, क्या रॉन्ग है, ये कई बार हम लोग को इसमें जो है पता लगना मुश्किल हो जाता है, भेद करना मुश्किल हो जाता है. तो उस हालत में केस लॉ जो है बड़ा हेल्पफुल होता है. तो मैं आपको कुछ एक एग्जांपल बताऊंगा कि क्या एथिक्स होता है. देखिए, एथिक्स में कुछ चीजें कॉमन परसेप्शन में राइट मानी जाती है, कुछ रॉन्ग मानी जाती है और कुछ बीच की मानी जाती है, ग्रे.
तो कुछ चीजें राइट और रॉन्ग यानी ब्लैक एंड व्हाइट होती हैं और कुछ ग्रे होती हैं। अब जैसे देखिए कुछ चीजें ऐसी हैं, स्टीलिंग चुराना, चोरी करना, चोरी करना, मर्डर करना, ये सामान्यतः अनएथिकल मानी जाती है, दे आर रॉन्ग थिंग्स, दे आर ब्लैक थिंग्स। इसी प्रकार से दूसरी तरफ चले, ऑनेस्टी, चैरिटी, इंटीग्रिटी, ये सब चीजें एथिकल मानी जाती है, दे आर राइट थिंग्स, दे आर व्हाइट थिंग्स। तो देयर आर सम ब्लैक एंड व्हाइट, राइट एंड रॉन्ग, ये कॉमन परसेप्शन में ये है। पर मैं अभी आपको दिखा दूंगा कि कुछ परिस्थितियों में स्टीलिंग भी एथिकल हो जाएगा, मर्डर भी एथिकल हो जाएगा। तो ये डिपेंड करता है सिचुएशन पर, नीड ऑफ द आवर पर। कुछ चीजें ग्रे होती हैं। अब ग्रे देखिए, एनवायरमेंटल इंपैक्ट्स ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी महत्वपूर्ण है, एनवायरमेंट भी महत्वपूर्ण है। कौन सी चीज ज्यादा महत्व रखती है वो डिपेंड करेगा सिचुएशन के ऊपर। अगर कोई मान लीजिए ऐसी लाइफ सेविंग ड्रग्स बनाई जा रही हैं जिसके कारण थोड़ा एनवायरमेंट पोल्यूट भी हो रहा है, लेकिन वो चीज मानव के हित में बनाई जा रही है, तो यहाँ टेक्नोलॉजी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। लेकिन कहीं पर एनवायरमेंट ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाए, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, उसमें एनवायरमेंट बहुत, तो ये जो है ग्रे एरिया है। तो मैं अब आपसे एक प्रश्न पूछूंगा जो कि मैं नॉर्मली पूछता हूं इसके अंदर, और चूंकि हम लोग राइट और रॉन्ग की चर्चा कर रहे हैं तो मैं आपको दिखाऊंगा कि देखिए क्या चीज राइट है, क्या चीज रॉन्ग है, ये परिस्थिति बताती। शुड यू ऑलवेज टेल द ट्रूथ। देखिए सच बोलना एथिकल है, सच वैल्यू है, सच बोलना एथिकल है, पर क्या हमको हमेशा सच बोलना चाहिए? अब देखिए मैं आपको दो एग्जांपल देता हूं। सामान्यतः 99% केसेस में आपको सच बोलना चाहिए, लेकिन कुछ परिस्थितियां ऐसी हो सकती हैं जो कि आपको झूठ बोलने को कहेंगी और वो फिर भी एथिकल होगा। जैसे एक पेशेंट है, वो डॉक्टर के पास जाता है, वो कैंसर से पीड़ित है, और डॉक्टर उसको एग्जामिनेशन करने के बाद देखता है और सोचता है कि ये 2 महीने से ज्यादा जिंदा नहीं रहेगा। लेकिन क्या वो उससे ये कहेगा कि तुम 2 महीने में चले जाओगे? नहीं कहेगा। वो ये कहेगा नहीं नहीं तुम ठीक हो जाओगे, तुम ये दवा लेना शुरू करो, तुम इंप्रूव करते चले जाओगे। उसको पता है कि 2 महीने ज्यादा जिंदा नहीं रहेगा, लेकिन वो उसके सामने ट्रूथ, एंड स्टिल इट वुड बी एथिकल। तो इट डिपेंड्स ऑन द कॉन्टेक्स्ट सिचुएशन, क्या एथिकल है, क्या अनएथिकल है। हियर ही वाज टेलिंग अ लाई एंड स्टिल इट वाज एथिकल। एक अनदर एग्जांपल मैं आपके सामने देख रहा हूं। एक मर्डरर है, आपके फ्रेंड का पीछा करता हुआ, आपके दोस्त का पीछा करता हुआ, एक खूनी पीछा करता हुआ आ रहा है, और आपका दोस्त आपके घर आकर आपसे पनाह लेता है, शरण लेता है, उसको आप अपने घर में छुपा देते हैं। And then that murderer comes and he asks you, is your friend inside your house? What will you say? Will you say true? Will you say yes, he is inside the house? And then he will go inside and he will murder him. Or whether you will say, no, he is not there. Here you are telling a lie. But it is ethical because you are saving the life of your friend. So whenever the purpose is to save the life of someone, it is a much higher purpose. And therefore, even a normally unethical thing would become ethical in this. So telling a lie would become ethical. Sometimes even something may be unlawful, but it will become ethical. मैं आपको example देता हूं। एक गरीब आदमी है, सामने देखिए, please slide देखिए। एक गरीब आदमी दवा चुराता है अपनी पत्नी को बचाने के लिए, जो मरणासन्न है, मृत प्राय है, बिस्तर पर लेटी हुई है, मरने की अवस्था में है, और अगर उसको दवा नहीं मिली तो वो चली जाएगी इस दुनिया से। और वो गरीब आदमी, उसके पास ना पैसा है ना दवाई है, और वो जाके दवाई चुराता है और अपनी पत्नी की जान बचाता है। अभी आपने थोड़ी देर पहले देखा था, स्टीलिंग जो था कॉमन परसेप्शन में जो है अनएथिकल माना जाता, लेकिन यहाँ स्टीलिंग जो है एथिकल बन जाए। तो इसलिए एथिक्स डिपेंड्स ऑन द कॉन्टेक्स्ट सिचुएशन एंड द नीड ऑफ द आवर। हमारी जो है शत्रुओं से बचाने के लिए हमारे जवान सीमा पर खड़े होकर शत्रुओं के ऊपर गोलीबारी करते हैं, उनको मारते हैं, मर्डर करते हैं। अब मर्डर इज नॉर्मली रिगार्डेड एज अनएथिकल, बट हियर इट इज टू सेव द नेशन, इट इज टू प्रोटेक्ट द नेशन, हियर इट विल बिकम एथिकल। सिमिलरली इफ यू आर गोइंग विथ योर वाइफ और विथ योर सिस्टर और विथ योर मदर, एंड समवन ट्राइज टू यू नो
attack you, and in order to save your sister or wife, you in self-defense murder him. And here again, the murder will become ethical because you are saving the life of your mother or your sister and yourself. So jo ethics hai wo depend karta hai context, situation and need of the hour ke upar. Main aapko ek bahut hi aur udaharan dunga jo mere sath ghatit hua tha, par usse pehle ek aur incident batata hu aapke samne. Kindly see the slide. Ek plane hai, isko hijack kar liya gaya hai, aur ye plane jo hai हाईजैक जिसको किया गया है उसके अंदर 200 लोग सवार हैं, और ये प्लेन जो है एक बड़ी बिल्डिंग के पास पहुंच रहा है और बिल्डिंग से टकराने वाला है, और उस बिल्डिंग के अंदर 50,000 लोग हैं. तो द हाईजैक प्लेन विद 200 पीपल इज अप्रोचिंग ए बिल्डिंग विच कंटेन्स 50,000 पीपल, एंड व्हेन इट विल स्ट्राइक दैट बिल्डिंग ऑल दोस 50,000 पीपल और मेजोरिटी ऑफ देम आर एक्सपेक्टेड टू डाई. नाउ सपोजिंग यू आर इन चार्ज ऑफ ए गन, will you use that gun to bring down that plane? Will you use to bring down that plane? Will you shoot down the plane? Now, if you shoot down the plane, you are murdering those 200 people. Agar aap un us plane ke upar goli maar kar plane ko niche gira denge, to 200 aadmi mar jayenge. Lekin aap isko aisa karenge kyunki aap 50,000 logon ki jaan bacha lenge. Aur ye 200 log in any case जब ये स्ट्राइक करेगी बिल्डिंग को, तो 200 लोगों ने तो मरना उनका तय है ही, पर साथ में 50,000 लोग भी मर जाएंगे. तो यहां पर यू आर शूटिंग डाउन द प्लेन, यू आर कमिटिंग मर्डर, बट इट इज एथिकल बिकॉज यू आर सेविंग द लाइव्स ऑफ दोस 50,000 पीपल. सो दिस काइंड ऑफ एथिकल डायलेमा कम्स इन आवर लाइव्स, एंड हियर यू हैव टू टेक अ डिसीजन व्हाट इज एथिकल एंड व्हाट इज अनएथिकल. देयर मे बी मेनी सच इंस्टेंसेस. जस्ट टू गिव यू वन मोर एग्जाम्पल, देवानंद is a brilliant maths teacher in a private English medium school. Devanand jo hai ek maths teacher hai ek private English medium school mein Ahmedabad mein, aur usko yearly package 3 lakh ka milta hai. Saath mein Baroda mein ek school hai jo usko kehta hai main 3.5 lakh rupaye dunga principal wahan ka. To Dev kehta hai theek hai, main uske sang promise kar leta hai ki main aapko agle mahine Baroda aake aapka school join kar dunga. और वो अपना रिजिग्नेशन लेटर लेकर अहमदाबाद प्रिंसिपल के पास जाता है और उनसे कहता है कि मैं रिजाइन करना चाहता हूं, मैं कहीं और ज्वाइन कर रहा हूं. तो जो प्रिंसिपल प्राण है वो कहता है नहीं नहीं नहीं, तुम मत जाओ, मैं तुमको उससे हायर पैकेज दे देता हूं, 3.8 लाख का पैकेज. अब क्या देव को अपना रिजिग्नेशन वापस ले लेना चाहिए, यानी अहमदाबाद में कंटिन्यू करना चाहिए या बड़ौदा जाना चाहिए? अब इसको आप अगर मेटीरियलिस्टिक देखेंगे, ये थ्योरेटिकल डायलेमा है, तो आप ये सोचेंगे कि जहां उसको ज्यादा पैसा मिल रहा है वहां जाना उचित होगा. लेकिन आपने इस बात को नहीं सोचा कि जहां वो कह के आ गया है, प्रॉमिस करके आ गया है, अगर वो प्रॉमिस तोड़ता है तो वो अनएथिकल एक्टिविटी मानी जाएगी. तो उसको उसके एथिकल एक्टिविटी उसको माना जाएगा, एथिकल एक्शन वो होगा कि जहां वो प्रॉमिस करके आया है वहां ज्वाइन करें. और साथ ही ये भी समझिए कि अगर वो प्राण का ऑफर 3.8 का मान लेता है, और मान लीजिए बड़ौदा प्रिंसिपल आके कहता है जी कि मैं आपको 4 लाख दे दूंगा, तो क्या करेगा वो? ये तो कभी अंत नहीं होगा इसका. तो इसलिए जब भी कभी एथिकल डायलेमास आते हैं, हमको ये डिसाइड करना होता है क्या राइट है और क्या रॉन्ग है, तो उसमें कई प्रिंसिपल होते हैं. तो वो प्रिंसिपल जो होते हैं उसमें एक प्रिंसिपल जैसे होता है द ग्रेटेस्ट गुड ऑफ द ग्रेटेस्ट नंबर, द ग्रेटेस्ट गुड ऑफ द ग्रेटेस्ट नंबर. और दूसरा होता है एम्पैथी. Empathy means putting yourself in the shoes of another. तो देखिए मैं आपको पहला वाला एग्जाम्पल जो मैंने दिया यहां पर कि हाईजैक प्लेन था, यहां पर वो सिद्धांत लगा द ग्रेटेस्ट गुड ऑफ द ग्रेटेस्ट नंबर. 50,000 लोगों का भला ज्यादा इंपॉर्टेंट है 200 लोगों से, और वो 200 लोग तो वैसे भी मरने वाले थे क्योंकि उन्होंने ये प्लेन जो है स्ट्राइक कर जाएगा. तो 50,000 लोगों को बचाने से जो एथिकल प्रिंसिपल इसमें आया, द ग्रेटेस्ट गुड ऑफ द ग्रेटेस्ट, क्योंकि पहला प्रिंसिपल है. सेकेंड केस में क्या हुआ जब मैंने आपको ये बताया, तो देवानंद जो है बजाय इसके कि वो वापस अहमदाबाद आ जाए, उसको बड़ौदा ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि वो उसको उस पोजीशन में रख के देखना चाहिए जो बड़ौदा प्रिंसिपल की स्थिति, क्योंकि बड़ौदा प्रिंसिपल के सामने वो प्रॉमिस कराया, तो देयरफॉर ही शुड ज्वाइन एट बड़ौदा. तो दीज आर कॉल्ड एथिकल डायलेमास. अब मैं आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज सुनाने जा रहा हूँ,
और उससे पहले मैं आपके सामने एक चीज रखता हूँ, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पैसेज रखता हूँ, उसके बाद मैं आपको वो एक इंसिडेंट बताऊंगा जो मैं कलेक्टर चंडीगढ़ के रूप में जिसको मैंने फेस किया था। ये एक पैसेज है, इसको अगर आप पढ़ेंगे तो इसकी कोई मीनिंग नहीं निकलेगी। अब देखिए, आप इसको पढ़िए, आपको अलग अलग सेंटेंसेस अलग अलग लगेंगे, उनका कोई संबंध नहीं। A newspaper is better than a magazine. A seashore is a better place than a street. At first, it is better to run than to walk. You may have to try several times. It takes some skills. देखिए, सारे sentences जो हैं, उनका आपस में कोई संबंध नहीं। No, कोई correlation नहीं। There is absolutely no correlation. Because I have not told you the context. Ethics में जैसे context important होते हैं, यहां देखिए आप कंटेक्स्ट में आपको अगर बता दूंगा ये सारा का सारा पैराग्राफ इसकी मीनिंग निकलनी शुरू हो जाएगी। द एंटायर थिंग विल फॉल इन लाइन द मोमेंट आई टेल यू द कंटेक्स्ट एंड लेट मी टेल यू द कंटेक्स्ट एंड देन यू रीड द एंटायर पैराग्राफ अगेन यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ कंटेक्स्ट। एथिक्स में भी कंटेक्स्ट इंपॉर्टेंट। यहां पर मैं कंटेक्स्ट आपको बताता हूं, क्या कंटेक्स्ट है। कंटेक्स्ट ये है आपके सामने, काइट, पतंग। अब आप पूरे पैराग्राफ को फिर से पढ़िए। अ न्यूज़पेपर इज बेटर देन ए मैगजीन। पतंग बनाने के लिए न्यूज़पेपर का इस्तेमाल जो कागज करें तो ज्यादा अच्छी पतंग बनती है एक मैगजीन पेपर के मुकाबले। ए सी शोर इज ए बेटर प्लेस देन ए स्ट्रीट। समुद्र तट पर पतंग उड़ाना ज्यादा आसान होता है एक गली के मुताबिक के मुकाबले में, क्योंकि समुद्र तट पर काफी हवा रहती है, विंड रहती है, वहां पतंग उड़ना आसान है। एट फर्स्ट इट इज बेटर टू रन देन टू वॉक। पहले जो है दौड़ना पड़ता है, छुड़िया देनी पड़ती है, तब पतंग उड़ पाती है। अगर आप पैदल चलते रहिए पतंग नहीं उड़ेगी। यू मे हैव टू ट्राई सेवरल टाइम्स। कई कई बार प्रयत्न करते हैं तब जाके पतंग उड़ती है। इट टेक्स सम स्किल। पतंग उड़ाने के लिए छोटी मोटी स्किल चाहिए, बट इट इज ईजी टू लर्न। पतंग उड़ाना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। इवन यंग चिल्ड्रेन एंजॉय इट। छोटे छोटे बच्चे भी इसको एंजॉय करते हैं। एंड वंस सक्सेसफुल कॉम्प्लिकेशंस आर मिनिमल। एक बार पतंग उड़ गई तो कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते। लेकिन चिड़िया जो है पतंग के पास नहीं आती है। क्यों नहीं आती है? क्योंकि चिड़ियों को इसलिए नहीं आती है, पतंग में जो धागा होता है उसमें शीशा होता है, मांझा जो होता है, उस शीशे के कारण पक्षियों के पंख कट जाते हैं। तो देयरफॉर बर्ड्स डू नॉट कम क्लोज टू दैट। रेन हाउएवर सोक्स इन वेरी फास्ट। इफ इट रेन्स द काइट फॉल्स डाउन। टू मेनी पीपल डूइंग द सेम थिंग कैन ऑल्सो कॉज प्रॉब्लम्स। बहुत सारे लोग पतंग उड़ाते हैं जैसे कि मकर संक्रांति या खिचड़ी के दिन, तो उनके उलझने की संभावना रहती है। वन नीड्स लॉट ऑफ रूम। उड़ाने के लिए थोड़ी जगह भी चाहिए। इफ देर आर नो कॉम्प्लिकेशंस इट कैन बी वेरी पीसफुल। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो पतंग उड़ाना बहुत ही पीसफुल काम है। ए रॉक विल सर्व एज एन एंकर। आप रॉक के साथ पतंग बांध दीजिए, पतंग रात भर उड़ती रहेगी आपकी। लेकिन अगर इफ थिंग्स ब्रेक लूज यू कैन नॉट गेट ए सेकेंड चांस। अगर पतंग कट गई दोबारा आपको नहीं मिल सकती। अब देखिए ये पूरा पैराग्राफ, इससे पहले मैंने पतंग नहीं लिखा था, इस पूरे पैराग्राफ की कोई मीनिंग नहीं निकल रही थी क्योंकि मैंने कंटेक्स्ट नहीं बताया। जैसे ही मैंने कंटेक्स्ट बताया काइट, इस पूरे पैराग्राफ की मीनिंग निकल के आ गई। यही चीज एथिक्स में होती है। कंटेक्स्ट डिसाइड करता है कि क्या एथिकल है, क्या अनएथिकल है, क्या राइट है, क्या रॉन्ग है। अब मैं आपको एक एक्चुअल किस्सा बताता हूँ। 1986 में मैं चंडीगढ़ का कलेक्टर लगा और मैं 6 साल यहां रहा था। जब मैंने आपको बताया था जगन्नाथ कौशल मेरे पास आए थे, तो 1986 से 1991 के दौरान में एक ऐसी घटना घटी। वैसे तो दर्जनों घटनाएं हुई थी जो मेरे साथ घटी थी, तरह तरह की लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, लेकिन एक घटना बड़ी विलक्षण घटना जिसका मैं यहाँ जिक्र करूंगा, जिसका एथिक्स के साथ बड़ा क्लोज वास्ता है, संबंध। तो 1990 के आसपास की घटना है कि देश में एक प्रधानमंत्री थे जिन्होंने एक फैसला ऐसा लिया जिसके कारण यंग बॉयज और गर्ल्स जो है सड़कों पर आ गए। सो यंग बॉयज एंड गर्ल्स दे केम ऑन द स्ट्रीट्स in the age group of 25 to 35, and that was a decision taken by one prime minister of this country, and the name of the prime minister was Vishwanath Pratap Singh, and the decision was called Mandal Commission. Recommendations were implemented. All of you are aware where 25% reservation for the OBC was provided. Now I'm not going to talk about here anything whether that Mandal Commission recommendation was good or not good, whether it was correct or incorrect, because it is a highly emotive and social issue. I don't want to go into that, but I'm going to talk about this only from the point of view of ethics. So what happened, that people, young boys and girls, they came on the street, they make professions,
They went around the city, all over the country, against Vishwanath Pratap Singh, raising slogans. There was a huge amount of anger against Vishwanath Pratap Singh. And then what we used to do, I used to never register any cases. Unke khilaf maine kabhi koi case register nahi kiya. Kyunki wo desh ka bhavishya the. Aur agar unke khilaf koi ek police case register ho jata, unke chances government service ke bilkul khatam. I didn't want to do that. And you know something? All the sympathies of people, all the sympathies of policemen, all the sympathies of government servants, they were all with those young boys and girls. They said that Vishwanath Pratap Singh has implemented these things in a great hurry, and he should have first of all debated on this, only then come out with accepting the recommendation of Mandal Commission. But be that as it may, so the moment it happened, I used to put these boys and girls in buses. Inko buses mein bithata tha, unko ghar mein chhod aata tha. रोज ये होता था, रोज मैं बस में बैठाता था, घर छोड़ आता था. कभी उनको मैंने डैमेज नहीं करने दिया प्रॉपर्टी. एंड देन व्हाट हैपेंड, समथिंग मोर हैपेंड. इन वन ऑफ द सिटीज ऑफ दिस कंट्री, दैट इज दिल्ली, वन बॉय डिड समथिंग विच सेंट रिपल इफेक्ट ऑल ओवर द कंट्री. एंड दैट वॉज, हिज नेम वॉज राजीव गोस्वामी. राजीव गोस्वामी डिसाइडेड टू इमुलेट हिमसेल्फ. उसने आत्मदाह किया, अपने ऊपर पेट्रोल केरोसिन छिड़का और अपने को आग लगा दी. और वो मशाल की तौर पर जल रहा था जब उसको अस्पताल पहुंचाया गया. और ये घटना, उस समय सोशल मीडिया कहीं नहीं था, लेकिन ये घटना बिजली की तरह से पूरे भारतवर्ष में फैली. एंड एवरीवेयर यंग बॉयज एंड गर्ल्स इन दोज इमोटिव मोमेंट्स, दे केम इनसाइड देयर हाउसेज, लॉक्ड देमसेल्फ इनसाइड एंड डाउज्ड देमसेल्फ विद पेट्रोल एंड केरोसिन एंड पुट देमसेल्फ ऑन फायर एंड इमोलेटेड देमसेल्फ. तो जब भी ये घटना होती, हर दूसरे तीसरे दिन पूरे देश के अंदर ये घटना हो रही थी, लोग जल रहे थे, मर रहे थे, लेकिन विश्वनाथ प्रताप सिंह ने वो रिकमेंडेशन विथड्रॉ नहीं करी. और लोगों के मन में बहुत गुस्सा था. अब जब भी ये घटना होती, हर दूसरे तीसरे दिन मुझे पुलिस की सायरन सुनाई पड़ती. मैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट था, मेरा काम था लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करना. तो ये बच्चे जो थे, सबसे पहला काम जो मुझे करना होता था जब भी ये होता था, चार चैलेंजेस मेरे सामने थे. पहला चैलेंज था उनको बेस्ट मेडिकल एड दिलवाना, हॉस्पिटल ले जाना. हॉस्पिटल जो चंडीगढ़ का सबसे अच्छा हॉस्पिटल है वो पीजीआई कहलाता है. तो मैं उनको पीजीआई में शिफ्ट करता, इंटेंसिव केयर यूनिट में, और बेस्ट मेडिकल ट्रीटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट दिलवाता. सेकंड चैलेंज ये था, जब भी कभी ये होता तो लोग जो है सड़कों पर उतर आते, दुकान बंद कर देते और सड़कों पर आके तोड़ फोड़ करते. तो लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना मेरा काम था, तो मुझे काफ़ी पुलिस फोर्स और मजिस्ट्रेट्स लगाने पड़ते. तीसरा कारण, और जो आप कारण सुनेंगे तो आप भी खुद हैरान हो जाएंगे, कई बार जब बर्न इंजरीज 50% से ज़्यादा हो जाती हैं तो लोगों के बचने की संभावना बहुत कम होती है. तो कई बार वो लड़के और लड़की जिन्होंने आत्मदाह किया, उनके मोर देन 50% बर्न होने के कारण दे डिड नॉट सर्वाइव एंड दे डाइड, दे सकम्ड टू देयर इंजरीज. एंड यू नो दैट इट वॉज इन द इंटरेस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, हमारे हित में था कि जितनी जल्दी उनका दाह संस्कार हो जाए, क्योंकि जब तक दाह संस्कार नहीं होता तब तक लोगों के इमोशंस बहुत हाई चलते हैं. लोगों के मन में बहुत गुस्सा था और वो बॉडी सामने अगर पड़ी रहती थी तो उसको देख देख कर उनके मन में और गुस्सा उबलता था. तो एडमिनिस्ट्रेशन का ये हमेशा की मंशा होती थी कि जितनी जल्दी जो है दाह संस्कार हो जाए. लेकिन आप जानते हैं पूरे भारतवर्ष में दाह संस्कार जो एक निश्चित समय के पश्चात नहीं किए जाते हैं, और वो समय है सनसेट. जैसे ही सूर्यास्त होता है उसके बाद दाह संस्कार नहीं हो सकता. केवल कुछ जगहों को छोड़ के, जैसे वाराणसी, गया, जहां 24/7 होते हैं, चंडीगढ़ में भी जैसे ही सूर्यास्त होता था दाह संस्कार बंद होगा. तो अगर मान लीजिए किसी लड़के और लड़की की डेथ सनसेट के बाद हुई, सूर्यास्त के बाद हुई, तो उसकी mortal remains को they had to be kept in the mortuary for the next day, and the next day the cremation was carried out. That was the third challenge. The fourth challenge before me was, sometimes the death used to occur on a holiday. कभी कभी छुट्टी के दिन जो है मृत्यु होने लगी, और छुट्टी के दिन दुकानें बंद होती थी. तो आप जानते हैं कि वहां पर श्मशान घाट के ऊपर जो महाब्राह्मण जो है दाह संस्कार कराता है, उसको बहुत सारी सामग्री की जरूरत होती है, एक मटका की जरूरत होती है, और तरह तरह की जो है रिलीजियस सामग्री जो कि दी जाती है उसको. और जब दुकान बंद होती थी कोई सामग्री नहीं मिलती थी. तो आपको जान के आश्चर्य होगा कि एज डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मुझे मालूम था कि क्योंकि इस प्रकार की चीज़ें जो हैं होती रहेंगी. क्यों होती रहेंगी? लेकिन साधारण तरह घटना को तो कंट्रोल आदमी कर सकता है, लेकिन आत्मदाह कहाँ हुआ, कैसे कंट्रोल होगा?
1.5 लाख मकान है चंडीगढ़ में, इस मकान के अंदर अगला आत्मदाह होने जा रहा है किसी को कोई नहीं मालूम, और जब आत्मदाह हो जाता है तभी पता चलता है कि आत्मदाह हो गया। तो इसलिए मैं ये सोचकर कि आत्मदाह कभी भी हो सकता है, तो मैंने मटेरियल बाजार से खरीद कर अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के ऑफिस पर रखना शुरू कर, वही मटका और वही सामग्री, कि कभी अगर छुट्टी के दिन भी किसी की मृत्यु होती है तो उसके माता पिता को देकर उसका संस्कार जल्द से जल्द कराया जा सके। तो एक दिन की घटना है जिसका मैं खासतौर पर यहाँ पर मेंशन करूंगा, जिसके कारण हम लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया, एक एथिकल डायलेमा सामने आ गया कि इस तरफ जाऊं या उस तरफ। तो एक बच्ची जो कि बहुत पॉपुलर थी चंडीगढ़ की, बहुत इंटेलिजेंट बच्ची थी, 25 से 30 साल की उम्र की थी, उसने डिसाइड किया कि वो आत्मदाह करेगी। आत्मदाह करने के बाद जब उसको गाड़ी में अस्पताल ले जाया जा रहा था PGI, तब भी वो अपना चेहरा उसने खिड़की से निकाला और जोर जोर से, उस हालत में भी जब 50% बर्न्स थे उसको और वो मशाल की तरह जल रही थी, उसने विश्वनाथ प्रताप सिंह और सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ नारे लगाने शुरू। तो लोग जो हैं सड़कों पर निकल आए और दुकानें बंद करी, और ये लगभग 5 बजे का वक्त था, शाम का वक्त था, सूर्य नीचे डालने वाला था। लोगों ने अपनी अपनी कारों में बैठे और उस कार के पीछे अपनी कारें लगा दी, और जब तक वो बच्ची जो थी उसको अस्पताल पहुंचाया गया और इंटेंसिव केयर यूनिट ICU के अंदर भर्ती कराया गया, अब तक लगभग 20,000 लोग PGI को घेर कर खड़े हो गए और मन में गुस्सा था, अंदर जाना चाहते थे और अंदर जाके सारी जगह आग लगा देना चाहते थे, क्योंकि सरकार के खिलाफ बहुत गुस्सा था। उनको किसी तरह हम लोग रोके हुए थे, लेकिन कितनी देर रोकते, क्योंकि वो इतना गुस्सादा गुस्सा था। उस लड़की को हम लोगों ने ICU में टेबल पर लिटा दिया और मेरे सारे ऑफिसर्स मौजूद थे, डायरेक्टर PGI मौजूद थे, सब लोग थे। उसके माता पिता, उस बच्ची के माता पिता ICU के बाहर खड़े होकर देखने लगे बाहर से, क्योंकि ग्लास डोर था, बाहर से दिखाई पड़ता था कि उस बच्ची को हमने जो है टेबल पर लिटा दिया था, उसको वेंटिलेटर उसके ऊपर लगाया था। वेंटिलेटर आप जानते हैं आर्टिफिशियल रेस्पिरेटरी मशीन होती है जो अंदर हवा पंप करती है, इसके कारण आदमी सांस लेता है। तो जैसे ही वेंटिलेटर लगाया तो उस बच्ची की चेस्ट जो थी अप एंड डाउन होने लगी, जिससे इंप्रेशन क्लियर था कि बच्ची अभी जिंदा है, और माता पिता को ये संतोष था कि बच्ची अभी जिंदा है। लेकिन कितनी देर, बच्ची को 50% से ज़्यादा बर्न थे। मैं इसी उधेड़ बुन में था, हम लोग सब लोग सोच रहे थे मेरे ऑफिसर्स कि अब क्या होगा, बाहर 20,000 लोग जो हैं घेर कर खड़े हैं, और ये भी मुझे निश्चित था कि अगर वो 20,000 लोग अंदर आते हैं तो 20,000 लोगों को रोकना लाठी चार्ज और टियर गैस शेल से संभव नहीं है, गोली ही चलानी पड़ेगी। Without firing, you cannot stop 20,000 people. And therefore, some people will die. And I didn't want to do that. I didn't want that people should die. Their anger was against the government, but there was no reason why they should be killed. And so, 7 बजते बजते उस बच्ची की हालत बहुत खराब हो गई और लगभग 7:30 बजे उस बच्ची की मृत्यु हो गई। अब मेरे सामने 3 ऑप्शन थे और हम लोग के सामने, और पहला ऑप्शन ये था कि क्या बच्ची की डेथ तुरंत डिक्लेयर करी जाए, और जैसी डिक्लेयर होगी जाहिर है लोग अंदर आएंगे और अंदर तोड़फोड़ करेंगे, और जब तोड़फोड़ करेंगे उनके खिलाफ हमको जो है गोली चलानी पड़ेगी जिसमें लोग मरेंगे। परफेक्टली लीगल, इसमें कोई इलीगल एक्शन नहीं था, बताओ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ये मेरा राइट था, मेरा कर्तव्य था कंट्रोल करना लॉ एंड ऑर्डर, लेकिन उसमें लोग मरते। दूसरा ऑप्शन था कि माता पिता को ये कहा जाए कि आप रोइएगा मत, बच्ची जो है जा चुकी है लेकिन जो है आप रोइएगा मत। एक बहुत ही प्रेशस चाइल्ड था, चला गया था, लेकिन उनको ये कहे क्या कि अगर आप रोएंगे तो लोगों को पता चल जाएगा और लोग जो है अंदर आकर तोड़ फोड़ करेंगे और उस हालत में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन गंभीर हो जाएगी। अब ये बात भी बहुत ही इनह्यूमन थी कि माता पिता के सामने किसी कोई बच्ची जा रही है और आप ये कहें कि आप रो मत, बहुत ही इनह्यूमन था, तो हम लोगों ने इस बात को भी उचित नहीं समझा। लेकिन किसी तरह से हमें 20,000 लोगों को रोकना था, हम नहीं चाहते थे कि उनकी मृत्यु हो, उनमें से कई लोगों की, तो कुछ ऐसा करना जरूरी था जिससे कि जो कि शायद स्ट्रिक्टली सही ना हो लेकिन उस कंटेक्स्ट में सही था। अब देखिए उस हालत में हम लोग को ये आवश्यक ये हो गया करना कि उस बच्ची की डेथ जो है वो डिक्लेयर इमीडिएटली, क्योंकि अगर बच्ची की डेथ डिक्लेयर कर दी गई तो लोग अंदर आ जाए, तो आप समझ सकते हैं कि क्या करना पड़ा हम लोग उस समय में। पूरे हम लोगों ने, प्रशासन ने जिसमें गवर्नर भी शामिल थे, सबने ये फैसला लिया
और पीजीआई से विचार विमर्श करने के बाद कि किसी तरह से हमें 5 घंटे तक इस परिस्थिति को रोकना पड़ेगा, और 5 घंटे तक वो वेंटिलेटर मशीन चलती रही और ये इम्प्रेशन सबको हुआ कि बच्ची अभी जिंदा है। और 1 बजे रात के वक्त लगभग जो था हम लोगों ने डिक्लेयर करी, तब तक सारे लोग जा चुके, सब लोग बाहर जो जितने लोग इकट्ठा थे सब लोग अपने अपने घरों को जा चुके थे। इस प्रकार से एक बहुत ही अगली सिचुएशन जो डेवलप हो सकती थी उसको हम लोगों ने रोक दिया। अब देखा जाए तो नॉर्मली तो डेथ इमीडिएटली डिक्लेयर की जाती, लेकिन इस परिस्थिति में डेथ को थोड़ा सा डिले करके डिक्लेयर करने से ये बहुत बड़ा एडवांटेज हुआ कि लोग जिनको जिनकी मृत्यु निश्चित थी क्योंकि तो गोली चलती, उन लोगों को हम बचा सकते। अब एक प्रेशियस चाइल्ड को तो हम नहीं बता पाए, वो तो भगवान की मर्जी थी, बेस्ट मेडिसिन हम लोगों ने दी थी, लेकिन हम लोगों ने प्रयत्न जारी रखा। हम लोग को लगा कि हाँ ये बच्ची शायद जा रही है, लेकिन हमने कहा वेंटिलेटर ऑन रख, और वेंटिलेटर ऑन रखा गया, जिसके कारण ये भी इंप्रेशन गया कि हाँ बच्ची अभी जिंदा है, अभी प्रयत्न जारी है। तो ये जो कंटेक्स्ट है ये डिसाइड करती है कि क्या सही है और क्या सही नहीं है। तो जैसा मैंने कहा आपसे कि डेफिनेशन एथिक्स की जो है वो आप देखिए, एथिक्स इज अबाउट टेकिंग डिसीजंस अकॉर्डिंग टू द कंटेक्स्ट सिचुएशन एंड द नीड ऑफ द आवर। तो हर सिचुएशन की अलग अलग परिस्थितियों के मुताबिक क्या सही है और क्या गलत है वो डिसाइड करता है। तो एथिक्स इज टेल्स अस व्हाट इज राइट एंड व्हाट इज रॉन्ग, एंड एथिक्स एथिकल और अनएथिकल डेफिनेशन की सबसे अच्छी परिभाषा स्वामी विवेकानंद ने दी थी। उन्होंने कहा एनीथिंग दैट मेक्स अस होल इज एथिकल, एनीथिंग दैट फ्रैगमेंट्स अस इज अनएथिकल। जो चीज मानव को मानव के समीप लाए वो एथिकल है, जो मानव को मानव से दूर ले जाए वो अनएथिकल। अब जैसे लव, अफेक्शन, नॉन वायलेंस, ट्रूथ, एम्पैथी, सिंपैथी, हेल्पिंग अदर्स, फॉरगिविंग अदर्स, ये सारी चीजें मानव को मानव के नजदीक लाती, ये एथिकल है। और कौन कौन सी चीज मानव को मानव से दूर ले जाती है, अलग करती है, विलग करती है, जेलसी, ईगो, ग्रीड, ये सारी चीजें जो है मानव को मानव से, एंगर, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये मानव को मानव से दूर करती है, ये अनएथिकल। तो ये डेफिनेशन जो है एथिकल की है, जो एक मानव, अब मैंने आपसे शुरू में भी कहा कि अगर आप किसी की मदद करते हैं तो आपके मन में भी एक खुशी होती है और उसके मन में भी खुशी होती है, वो आपको दुआ देता है। तो वेन यू आर एथिकल एज ए गवर्नमेंट सर्वेंट यू कैन डू ए लॉट फॉर अदर्स एंड दैट विल गिव्स यू मच हैप्पीनेस, इट विल ब्रिंग दैट पर्सन क्लोजर टू यू। आज भी मुझे याद है, मैं एज होम सेक्रेटरी मैं यहाँ पर 4 साल चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन में रहा, और कई कई बार ऐसा हुआ कि लोग मुझे मिले कभी लिफ्ट में या कहीं, और उनका सर आपने मुझे पहचाना, मैंने कहा नहीं, कहले आपने मुझको मकान दिया था और मैं कोई भी नहीं था, मैं सिर्फ आपके दरबार पर आया था और मैंने कहा था मुझे, मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, मुझे मेरे सिर पर छत नहीं है और आपने मकान दिया। तो एथिकल एक्ट ऑलवेज यू नो ब्रिंग्स पीपल टुगेदर, अनएथिकल पीपल थिंग्स ब्रिंग्स पीपल अपार्ट। तो दिस ये चीज याद रखिए कि पब्लिक गवर्नेंस में अगर आप चाहते हैं कि जनता का कोऑपरेशन हो, गवर्नमेंट एंड द सिटीजन शुड क्लम क्लोजर, देन इट इज नेसेसरी फॉर द गवर्नमेंट सर्वेंट्स टू बी एथिकल। तो एथिकल गवर्नेंस के बारे में प्राइम मिनिस्टर ही सेड समथिंग व्हेन ही टुक ओवर इन 2014, ही सेड देयर हैज बीन टू मच ऑफ एक्ट एक्ट एक्ट, द टाइम इज फॉर एक्शन, मोर देन डोल्स वी नीड डिलीवरी। तो हम लोग अभी तक तो सिर्फ एक्ट एक्ट यानी कानून ही बनाते रहे, पर अब समय आ गया है उन पर एक्ट करने का, यानी उन पर कार्रवाई करने का, लागू करने का। तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमारे लिए डिलीवर करना जरूरी है। गुड गवर्नेंस इज मोर देन डोल्स एंड इंक्लूड्स डेवलपमेंट एंड डिलीवरी। आपको याद होगा मैंने कहा था कि गवर्नमेंट सर्वेंट जो है उसको एथिकल होने के साथ साथ गुड गवर्नेंस का पालन भी करना होता है, तभी वो जो है लोगों के मन में अपना स्थान बना पाएगा, तभी पब्लिक सर्विस जो है डिलीवर कर पाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो 4 चीजें जो कि महत्वपूर्ण है, जो मैंने आपसे शुरू में कही थी कि ऑनेस्टी इंटीग्रिटी जो है वो जरूरी है गवर्नमेंट सर्वेंट के लिए, लेकिन एथिकल गवर्नमेंट सर्वेंट का मतलब ऑनेस्टी इंटीग्रिटी नहीं होता सिर्फ। एन एथिकल गवर्नमेंट सर्वेंट मस्ट बी इफेक्टिव, मस्ट बी एफिशियंट, मस्ट बी प्रोडक्टिव एंड मस्ट डिलीवर, तभी वो जो है एथिकल कहा जाएगा।
ऐसे आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे गवर्नमेंट सर्विस में जो कि पूरे जिंदगी भर ऑनेस्ट रहते हैं लेकिन एथिकल नहीं होते हैं, क्योंकि उन्होंने कभी कोई फाइल ही नहीं निकाली। इनडिसीजन, जो आदमी इनडिसाइड ही नहीं करता, डिसीजन नहीं लेता, डिलीवर नहीं करता, वो आदमी मैं मानता हूं सबसे अनएथिकल। तो देयरफॉर प्लीज अंडरस्टैंड दैट एथिक्स इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ पब्लिक सर्विस डिलीवरी और इन पब्लिक गवर्नेंस means not only honesty and integrity, which may be a necessary thing, but in order that it should be more, it should be actual ethical, it should be more than necessary. It should have efficiency, effectiveness, and productivity and delivery. You know what has happened? The public servant over the years have tend to become treadmillers. Treadmillers ka matlab samajhte hain aap? आप में से बहुत से लोग जिम्नेजियम जाते होंगे, वहां पर एक मशीन होती है ट्रेडमिल, ट्रेडमिल पर खड़े होकर आप दौड़ना शुरू करते हैं। दौड़ते दौड़ते कैसे हैं आप 20 मिनट तक आप दौड़ते हैं, कितने इंचेस खिसकते हैं? एक भी इंच नहीं खिसकते, क्योंकि आप स्टेशनरी रनिंग कर रहे हैं, स्टेशनरी वहीं खड़े खड़े दौड़ रहे हैं। बहुत से लोग क्या हो गया है कि वो खड़े खड़े दौड़ रहे हैं, फैसला नहीं कर रहे, डिसाइड नहीं कर रहे, इनडिसीजन है। सच पीपल आर कॉल्ड ट्रेडमिलर्स, दे आर हाईली अनएथिकल पीपल। तो इंपॉर्टेंट थिंग इज जॉब करिए, रन करिए, डिसीजन लीजिए। डिसीजन गलत हो सकता है लेकिन लीजिए तो सही। जो आदमी डिसीजन ही नहीं लेता वो आदमी एथिकल माने ही नहीं जाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा कि इंपॉर्टेंट थिंग याद रखने की है कि सिर्फ ऑनेस्टी इंटीग्रिटी इट मे बी नेसेसरी बट सफिशियंट थिंग इज डिलीवरी, एफिशियंसी, इफेक्टिवनेस। तो प्राइम मिनिस्टर ने यह भी कहा कि इंडिया को अपने कानून बदलने की जरूरत है। देखिए सारी चीजें जो है इस बात पर निर्भर हो रही हैं कि एथिक्स की डेफिनेशन क्या है। एथिक्स मैंने आपको कहा नंबर वन, एथिक्स डिपेंड्स ऑन द कॉन्टेक्स्ट एंड एथिक्स डज नॉट मीन ओनली ऑनेस्टी, इट मींस एफिशिएंसी। एफिशिएंसी कैसे आएगी? लॉज चेंज करिए, आजकल के समय में पुराने एंटीक्वेटेड लॉज बदलिए, प्रोसीजर्स कम कीजिए। प्रोसीजर का मतलब समझ रहे आप? देखिए आप जैसे रेलवे टिकट था, रेलवे टिकट आपको पहले लेने के लिए क्या करना पड़ता था? घर से उठना पड़ता था, रेलवे स्टेशन जाना पड़ता था, वहां पर जाके फॉर्म भरना होता था, क्यू में खड़ा होना पड़ता था, फिर एक आदमी वहां पर खिड़की पर बैठा होता था, उससे आप पूछते थे, फिर आपको वो टिकट देता था, आप कैश देते थे। ये पूरी प्रक्रिया में 4 से 5 घंटे लगते थे। तो जो प्रोसीजर्स थे बड़े लंबे लंबे थे, प्रोसेसेस बहुत स्लो थे। तो गवर्नमेंट ने ये कहा कि क्यों नहीं इनको हम तेज कर सकते हैं? पब्लिक सर्विस डिलीवरी एफिशिएंट होनी चाहिए, तभी एथिकल होगी। तो तब क्या किया? आईसीटी का सहारा लिया। और देखिए चौथा पॉइंट क्या है, अडॉप्ट टेक्नोलॉजी इन ए बिग वे। तो टेक्नोलॉजी का सहारा लेकर अगर आप काम करेंगे तो ट्रांसपेरेंट भी होगी, एफिशिएंट भी होगी, इफेक्टिव भी होगी और डिलीवरी भी होगी। तो आप टिकट कैसे लेते हैं? घर बैठे अपना कंप्यूटर खोलकर आईआरसीटीसी की साइट पर आप जाकर आपको न कैश पेमेंट करना पड़ता है, न टिकट आपको लेना पड़ता है। टिकट आप प्रिंट कर लेते हैं अपने मोबाइल के ऊपर या अपने A4 शीट के ऊपर, कोई आपको फॉर्म नहीं भरना पड़ता है, फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना पड़ता है। ये सारी चीजें जो है, जो प्रोसेसेस और प्रोसीजर इंप्रूव करने वाली बात आई, उससे एफिशिएंसी बढ़ी। और ये रेलवे टिकट केवल एक एग्जाम्पल है, एयरलाइन का रिजर्वेशन वो भी आपका जो है अब एफिशिएंट हो गया है, इनकम टैक्स का फॉर्म आसान हो गया है, इनकम टैक्स से रिफंड आने लगे हैं सीधे अकाउंट्स में, ई कॉमर्स आ गया है, बैंकिंग इंप्रूव कर गई है, कोर बैंकिंग हो गया, अब आपको बैंक जाने की जरूरत नहीं होती। तो ये सारी चीजें जो है ये बेसिकली एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस के लिए है, इसलिए एथिकल। तो गुड गवर्नेंस पर मैं आता हूं अब। ये जो मैंने आपसे कही थी ना कि 8 इंग्रेडिएंट्स होते हैं गुड गवर्नेंस के, पहला एफिशिएंट एंड इफेक्टिव, सेकेंड इज अकाउंटेबल यानी टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, थर्ड इज ट्रांसपेरेंसी, जो कुछ करें दूसरे लोगों को दिखना चाहिए। सब कुछ वेबसाइट पर आजकल डाला जा रहा है, सिटीजन चार्टर आ गया, ये सारी चीजें ट्रांसपेरेंसी की तरफ है, आरटीआई एक्ट आ गया है। रिस्पॉन्सिवनेस, रिस्पॉन्सिवनेस का मतलब ये हुआ कि लोगों की जो ग्रीवांसेस हैं उनको सेटल करें, उनकी जो कठिनाइयां हैं। अब आप देखिए कितने पोर्टल्स हैं हर जगह पर, फ्रीक्वेंसली आज क्वेश्चंस हैं, आप अपनी जो है प्रॉब्लम्स डाल सकते हैं और उसका समाधान हो सकता है। प्राइम मिनिस्टर का अपना पोर्टल है, चीफ मिनिस्टर्स के अपने पोर्टल है, हर एक ऑर्गेनाइजेशन का अपना ग्रीवांस रिड्रेसल पोर्टल है। तो ये रिस्पॉन्सिवनेस है। फिर है कंसेंसस ओरिएंटेड, जो कुछ फैसला हो एक आदमी का ना हो, मिला जुला फैसला, टीम के रूप में फैसला हो, क्योंकि टीम का फैसला हमेशा सही फैसला होता है। एक आदमी अगर फैसला लेता है उसमें गलती की संभावनाएं हो सकती है।
तो गुड गवर्नेंस के अंदर एक इंपॉर्टेंट चीज है, जो कुछ फैसले हो वो कंसेंसस के साथ। एक प्रधानमंत्री जो इस देश का था, जिस कंसेंसस से फैसले लेता था, वो था पीवी नरसिम्हा, जिसने सबकी बातें सुनता था और फिर फैसले लेता। और विश्वास कीजिए, वो प्रधानमंत्री जो था उसने देश को एक ऐसी गंभीर परिस्थिति से निकाल कर आगे लाया, ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन उसने यहां पर लाया। और यही एक चीज है जो कंसेंसस ओरिएंटेड में विश्वास रखता था। फिर है पार्टिसिपेटरी, यानी पीपल पार्टिसिपेशन होना चाहिए, यानी गवर्नमेंट अकेली नहीं होनी चाहिए फैसला लेने वाली, सिविल सोसाइटी और जो दूसरे स्टेक होल्डर हैं जिसमें पब्लिक भी है, उनसे मिलजुल कर उनकी राय लेकर तब फैसले होने चाहिए। अब बहुत सी पॉलिसीज ऐसी हो रही हैं जो उनकी राय लेकर फैसले। फिर इंक्लूसिव, इंक्लूसिव का मतलब समझते हैं, सबको साथ लेकर चलना, जैसे कि पिछड़े वर्ग को लेना, इकोनॉमिकली वीकर लेना, सोशली वीकर लोगों को साथ चलना। घर में कौन है वीकर सेक्शन? आपके माता पिता, आपके दादा दादी, ये सब वीकर सेक्शन है। ऑफिस में कौन होंगे जब आप ज्वाइन कर लेंगे जॉब? आपकी पब्लिक होगी, आपके सिटीजन होंगे, आपके सप्लायर होंगे, कॉन्ट्रैक्टर होंगे, आपके सबऑर्डिनेट्स होंगे। तो सबको, इसको इसको नरेंद्र मोदी कहते हैं सबका साथ सबका विकास। तो इंक्लूसिवनेस एंड फॉलोइंग द रूल ऑफ लॉ, रूल ऑफ लॉ का मतलब नियमानुसार। तो ये 8 इंग्रेडिएंट्स हैं एथिकल गवर्नमेंट सर्वेंट को, पब्लिक सर्वेंट को, पब्लिक गवर्नेंस के लिए गुड गवर्नेंस का होना आवश्यक है। तो गुड गवर्नेंस की, जिसे मैंने आपको बताया, ये सारी बातें बता दी। एक चीज के बारे में, खासतौर पर मैं अकाउंटेबिलिटी के बारे में आपको जरूर कहना चाहूंगा, एक स्टोरी बताऊंगा आपको, छोटी सी कहानी। दिस इज अ स्टोरी अबाउट पीपल। देयर वर 4 पीपल, देयर नेम्स वर एवरीबडी, समबडी, एनीबडी एंड नोबडी। So there was an important job that needed to be done, and everybody was sure that somebody would do it. Anybody could have done it, but nobody did. Somebody got angry about that because it was everybody's job, but everybody thought that anybody could do it, but nobody realized that everybody would not do it. So it ended up that everybody blamed somebody when nobody did what anybody could have done. Confused? This is what happens when the accountability principle is not there. जब responsibility fix नहीं होती है, हर आदमी सोचता है कि ये दूसरे का काम है, उस हालत में work suffer करता है। So one of the important thing is important thing in public servant is that he should be accountable. So when you don't have well defined responsibilities, then performance suffers. So therefore you need to define what the employees do. तो जो सीनियर आदमी है, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसके मातहत जो काम कर रहे हैं, हर एक की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है बताई जाए, और जो अच्छा काम करे उनको रिवॉर्ड किया जाए, और जो नहीं काम करे उनको, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए। तो 4 पिलर्स अकाउंटेबिलिटी के माने जाते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी, एंसरेबिलिटी, ट्रस्टवर्दीनेस और लाइबिलिटी। तो ये 4 चीजें जब मिलकर हो जाती है अकाउंटेबिलिटी। पब्लिक गवर्नेंस का एक बहुत महत्वपूर्ण, जैसा मैंने आपसे कहा, 8 इंग्रेडिएंट्स में से अकाउंटेबिलिटी बहुत महत्वपूर्ण। तो एवरी एम्प्लॉई इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग ए प्रोग्राम सक्सेसफुल, एंड दे शुड नो क्लियरली अंडरस्टैंड देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, एंड दे शुड बी इवेल्युएटेड ऑन हाउ यू परफॉर्म देम। एवरी ऑर्गेनाइजेशन शुड डेवलप ए सिस्टम जो कि एम्प्लॉयज का पूरा कमिटमेंट उसकी ओर साथ। मैंने आपसे कहा था कि ऑर्गेनाइजेशन जो है इंटीग्रिटी डिपेंड करती है एम्प्लॉयज इंटीग्रिटी को। अगर पब्लिक सर्वेंट के अंदर इंटीग्रिटी है तो ऑर्गेनाइजेशन में भी इंटीग्रिटी आएगी, जैसे टाटास के अंदर है, और डिलीवरी भी जो है उतनी ही अच्छी हो जाएगी। तो फॉर अकाउंटेबिलिटी वॉक द टॉक करना जरूरी है, जो भी आप कहें वो करें, वॉट एवर यू टॉक यू शुड वॉक। एंड पीपल ऑफ एक्सेलेंस जो एथिकल होते हैं वो पीपल ऑफ एक्सेलेंस कहलाते हैं, दे गो द एक्स्ट्रा माइल। देखिए आप समझिए, ऑर्डिनरी पीपल और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पीपल में क्या फर्क होता है। इफ एन ऑर्डिनरी पर्सन वॉक्स एन एक्स्ट्रा माइल, ही बिकम्स एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन, दैट इज द डिफरेंस। तो वॉक दैट एक्स्ट्रा माइल एंड दैट विल मेक यू एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन। तो एवरी पब्लिक सर्वेंट वाइल परफॉर्मिंग पब्लिक गवर्नेंस मस्ट वॉक दैट एक्स्ट्रा माइल टू बिकम एन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गवर्नमेंट सर्वेंट। सो बीइंग अकाउंटेबल मीन्स action and commitment, these both things are important. So let me just give you a situation. There are 2 types of people. One person will say
I am not able to do that. He will say, factors are beyond my zone of influence. I cannot perform. Another person will say, factors are within my zone of influence. So what will happen? This person who will blame others, who will not do the work, he is unaccountable person. He will play the victim card. He will say, I am powerless. मैं तो कुछ कर नहीं सकता. और वो दूसरों पर गुस्सा करेगा, दूसरों पर ब्लेम करेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी दूसरों पर डालने की कोशिश करेगा. ऐसे आदमी अनअकाउंटेबल. और ये दूसरों पर फिंगर्स पॉइंट करते हैं. तो जब आप जानते हैं फिंगर एक के ऊपर पॉइंट, आप फिंगर पॉइंट करेंगे किसी पर तो तीन फिंगर्स आपकी तरफ भी आती है. तो देखिए, फिंगर आपने पॉइंट करी ना, तीन फिंगर्स आपकी तरफ भी आएंगे. इसलिए नेवर ब्लेम ए पर्सन हु इज अनअकाउंटेबल, ही ब्लेम्स अदर्स. जो अकाउंटेबल होता है वो लीड लेता है. He leads from the front like an army general and takes decisions and he performs the task. So a public servant needs to be accountable. He should lead the front so that other people also follow him. His employees also do follow him. The second type of person, as I was telling you, was an accountable person and he believes in I. He says, I can do it. I'm in control. I am powerful. I am joyful and I will show you results. This fellow is accountable. So the same situation can be dealt with by two different sets of people, one accountable person and one unaccountable. So dekhiye, ye do tarah ki situation hai, accountable aadmi aur victim aadmi, yani unaccountable. So try to be accountable. Aur accountable mein yaad rakhiyega ek bahut fundamental principle main aapke samne rakhne ja raha hu. Apne haath ki 8 ungliyan aur 2 anguthe ये रिप्रेजेंट करते हैं टू लेटर वर्ड्स को. और वो टू लेटर वर्ड्स क्या है समझने की कोशिश कीजिए. ये मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं. इफ इट इज टू बी, इट इज अप टू मी. देखिए, सारे शब्द दो दो लेटर्स के हैं और हर उंगली और हर अंगूठे के सामने मैंने एक एक वर्ड लिखा है. इफ इट इज टू बी, इट इज अप टू मी. अगर ये काम होना है, ये मेरे ऊपर निर्भर है. अकाउंटेबल आदमी इस तरह सोचता, इफ इट इज टू बी, इट इज अप टू, एंड देन ही कंप्लीट्स द टास्क. सो देयरफॉर व्हेनेवर एन अपॉर्चुनिटी अराइजेस फॉर ए पब्लिक सर्वेंट, ही शुड टेक द लीड रादर देन ग्रजिंग एंड सेइंग नहीं आई डोंट वांट टू डू दैट. ही शुड टेक अप ऑन मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी. याद रखिएगा, ऐसे पब्लिक सर्वेंट के ही कंधों पर ये जो है ऑर्गेनाइजेशन चलता है, जो कि हु आर विलिंग टू टेक मोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑन देयर शोल्डर्स रादर देन दोज पीपल हु आर अनअकाउंटेबल पीपल. So public service depends on such people. Now there are four pillars of citizen-centric administration. One is called, and there are four E's. Yaad rakhiyega, char E's hain. Pehla hai ethos. Ethos of service to the citizen. Wahi citizen. Kaun sa citizen? Citizen-centric system of administration. Second is ethics. Ethics is honesty, integrity, transparency, delivery, productivity. And third is efficiency. Speedy and effective delivery of services. The fourth E is equity. That is justice, treating all citizens alike with empathy. Empathy ka matlab kya hua? Putting yourself in the shoes of another. If the public servant puts himself in the shoes of the citizen, then he will be able to appreciate what are the sufferings of that citizen and then he will perform the task. So empathy is extremely important in public service. You must have compassion. You must have the will to help others. And only then you will be able to be called as a good public servant. What Jagannath Kaushal told me, he said, try to be helpful to others. If you will be helpful, people will give you blessings. And those blessings will come free of cost. So being ethical forces you to explore. If you are ethical, you can explore new things, new dimensions, new creativeness. New innovativeness, all these things will come if you are ethical. In fact, creativity and innovation is a very important part of an ethical person because he finds out new things. Railway reservation was a new innovation. It was a new creativity. Airline reservation using ICT, e-procurement, jitne bhi government of India ke mission mode projects hain, they are all parts of creativity. Now, what other things you can think of? For example, Western world mein, Google is a creativity. WhatsApp is a creativity. Twitter is a creativity. Facebook is a creativity. So, jo ye kaise aayi? Brainstorming session hote hain. Ethical log jo, they can think out of the box.
and therefore they become creative. So being ethical forces you to explore and remember to create value in the organization. It is necessary to be ethical, because if you are ethical, you will be able to improve the morale of the employees, and that will improve the profitability and credibility of the organization, and it will make the organization more competitive. And just being good is not good enough. You have to be outstanding. Just being good is not good enough. And an ethical government servant must be outstanding. He has to be much, much better than anyone else. Only then he will be able to deliver. In civil services, such people are selected who should be, ultimately, they should be able to be far, far better than others. You have to be the best. And there is a price to being ethical. But there is a greater price to being unethical. As I told you, if you are ethical, you may pay a price sometime, but it will be a very temporary setback. But if you are unethical, you will pay a much greater price. So therefore, there is a price to being ethical. Sometimes people, you know, they resent. They say, yaar, bahuta imandar hai, bahut jyada ye helpful hai. But if you are unhelpful, if you are unethical, you pay a much greater price. So therefore, try to be ethical. When you are willing to compromise short-term profits, never go. You see, unethical people who are hankering after money, who take political help in getting better postings, who are running after posting, running after material gains, who are unethical people, they are looking for short-term profits. So if you are willing to compromise short-term profits to uphold your principles, then only you create a long-term value. You are running after short-term profits. मैंने आपसे कहा ना, पद, कद और मद इसका कोई महत्व नहीं है, संबंधों का महत्व. It's more important to have relationships, better relationships. With whom? With your stakeholders, which includes citizens also. So you create a long-term value if you uphold your principles. And people say it takes courage to be ethical. Actually, being ethical makes you courageous. All such people who are ethical, they are far, far more courageous. I gave you that example. A person who is unethical, वो रात को उसको नींद नहीं आएगी, because he a tap on the door, he will start feeling who has come. So being ethical gives you, makes you more courageous. In fact, people say it takes courage to be ethical. No, actually, if you become ethical, you become much more courageous. So there are 10 characteristics of a healthy organization, an ethical organization. One is, organization should share its goal to the subordinates. जितने भी goals हैं, वो अपने subordinates को, employees को share करने चाहिए और उनको बताना चाहिए कि ये हमने जो हमारा mission है, ये हमारा vision है. और mission और vision in the case of public service delivery is ultimately trying to be good to the citizens of this country, try to be effective, efficient and productive and deliver the thing. So this is the first. Second is teamwork. You know, team is very important. In that 8 ingredients, I told you that consensus building is very important. Consensus comes when you form a good team. When you will work in an organization, and if you work like a team, team is an acronym. Can anyone tell me what is team? Well, team is T-E-A-M. Together, everyone achieves more. So if you are part of a team, you will be able to achieve much more. You will be able to take the organization to great heights. If you work in a team in a government organization, then your decisions will be absolutely correct. Because single decision, man's decision, can be wrong. But a decision taken by a group of people in the form of a team is far, far nearer the truth as compared to others. The third is morale. So the high morale of employees is absolutely necessary. And wo kaise aayega morale? Agar senior aadmi ethical hoga, to niche walon ka morale bo. Chautha, training. Training kya hoti hai? Training se skills aur competency improve karti hai. Aapko yaad hoga, maine aapse thodi der pehle kaha tha ki real power kya hota hai? Real power is the sum total of your value and your skills and competencies. Jitni zyada skills aapke paas hongi, utni zyada power aapke paas hogi. To jab bhi kabhi training ki opportunities mile, training par jana chahiye. A government servant, if he goes for training, he picks up many more skills and competencies which he can convert them towards good of the people of the country or of the state, wherever he is working. So training opportunity should not be missed. They are essentially for improving your skills.
then leadership. If you are heading the organization, then good leadership is very, very important, because leader is the role model. And if you have a strong leadership, you can get anything done from that leader. The leader can make a change in the organization. A change is very important. And I will tell you one very interesting incident about change in a little while. So strong leadership can make a difference. Agar CMD of an organization, chief minister of a state, the prime minister of a country, or head of the department or secretary, he provides good leadership, he can get many things done. And ultimately, you have to get things done in government. That is ethical. Then handling poor performance. Poor performance ka matlab ye hota hai, if an employee is not able to work properly, if there is something going wrong, do not sweep it under the carpet. Try to improve that. Usko kaise karenge? Jo weak hai, unko improve karne ki zimbedari strong ke haath mein. Jo log skillful hai, aur jo log unskillful hai, it is the job of the skillful people to bring those people up who are unskillful. So that is important, because ultimately the organization works because of employees, because of all the people. So therefore, everyone should become skillful. Every shirt should become a star or a hero. So therefore, don't, sweep under the carpet. Don't neglect poor performance. Jab bhi kabhi poor performance ho, ignore mat kijiye. Un logon ko sikhaiye ki yahan tumhari galti thi, yahan tum improve kar sakte ho. Then risk lena. Risk liye bagair kuch nahi ho sakta. Ek aadmi jo ki risk hi nahi leta hai, he is good for nothing. You see, after retirement, what happens is that those people who have taken risks, they have a very pleasant feeling, because they have done something, they have achieved something. Those who have never taken risks in life, they lead a miserable life. I do not know whether you have heard the real story about Bronnie Ware. Bronnie Ware was a nurse, thi. Aur wo nurse jo thi, wo ek hospital mein gayi study karne ke liye. She wanted to conduct a hospital study. So she interviewed 100 patients who were lying on death bed. And she posed them only one question. And she said, now that you are about to die, if I ask you this question, what is the single largest regret that you have from your life? Ab jab aap marne ki sthiti mein hai, kisi ko cancer tha, kisi ko koi aur cheez thi, marne ki avastha mein the, to usne kaha ki, अब अगर आप अपने जीवन की ओर मुड़कर देखते हैं तो आपको क्या चीज से अफसोस होता है, किस चीज से अफसोस होता है? तो सबने ये जवाब दिया, हमने जो किया हमें उसका अफसोस नहीं है, जो हम नहीं कर पाए, जो हम चाहते हुए भी नहीं कर पाए, उसका अफसोस है. वी डू नॉट रिग्रेट वॉट वी डिड इन आवर लाइव्स, वी रिग्रेट वॉट दे डिड नॉट डू इन आवर लाइव्स. तो समवन सेड आई वॉन्टेड टू टेक रिस्क, समवन सेड आई विश आई हैड पेड मोर अटेंशन टू माई फैमिली, someone said I wish I had learned this hobby, and now there was no time left, they were about to go. So whatever things are in your mind, whatever you want to achieve, if you want to achieve civil services, do it, and you can do it. You have to take it like a challenge and then achieve that thing. And believe me, if you start feeling like that, then the entire universe and the entire cosmos will make you turn in such a way that you will be able to achieve your goal. This is the story, this is the theory and philosophy of the book called Secret. I'm sure many of you might have read this thing, that if you are so passionate about something to achieve, then you start thinking about it so passionately, and then the universe will conspire with you in making you achieve that particular goal. So therefore, take risks in life. Those public servants who take risks, they achieve something. Those who do not take any risks, they follow a mundane path, they ultimately feel miserable, because they have not done anything. So this is important, to take risks. And believe me, those people who take risks, they are able to save their job. Those who do not take risks may run their jobs, but ultimately at the end of the job, they will not feel very satisfied. And you must adapt to change and opportunity. So this is what I wanted to tell you. There are going to be changes always coming in your life. And world actually, if there is anything permanent in this world, it is this change. Change is continuous. It is the change which takes place in a government, in an organization, in your lifestyle. See what happened about 20 years back and what is happening today. There is a huge amount of change which we have witnessed. It may be a change on account of ICT. It may be on account of the social media. It may be so many things. So let me tell you one example of a change. Nokia
you know, it's a very important organization from Finland. Nokia, when it started its production in 1860, it started as a paper and pulp factory. And after several years, then it found that paper and pulp was not so profitable. So it switched on to become have a rubber. So it converted into rubber factory. And then after some time, it changed to computer monitors. And then it changed to cable wiring. And finally, in 1980s, they realized that a new change was coming, that was wireless communication. And then they changed to mobile. And you know that Nokia made the best mobiles in this world. It remained the world leader for almost 20 years. The kind of mobiles, models it was able to bring out, it remained number one position. And it remained because it was able to go through the change. Similarly, many other changes were brought about. For example, Polaroid cameras brought about a change. Then State Bank of India brought about a change. Many airlines brought about a change. And the same Nokia, when what happened? One change it did not adopt. And what was that change? The Android. It continued with the Symbian model, Symbian platform. And the new thing which had come was Android model. And smartphones were coming. So Samsung and Apple displaced Nokia from the first position. So the change, this change, technological change, Nokia had not adopted. So please just understand, throughout your lifetime, you will have to adapt to change within the organization, within your lifetime. If you change, only then you can survive in this world. Otherwise, you will not be able to survive. People will go ahead of you, and you have to stay one or two steps ahead of others. Only then you will survive the change. You see? And there is a beautiful story which I will narrate here. There was an American and a Japanese, and they were very fond of hunting. So once they went to a jungle with their rifles and they started hunting. Throughout the day they were hunting, and at the end of the day when it was getting dark, they ran out of bullets. Unki sari bullets samapt ho gayi. Achanak unko sher ki dahad sunai padi. They heard the roar of a lion who was coming from behind. So the American, since they had run out of bullets, they had nothing there. So the American started running barefoot. Nange paav, American jo hai, jeep ki taraf bhaga. And he shouted at the Japanese, tum bhi bhago, piche se sher aa raha hai. The Japanese, instead of running, he sat down and he started wearing his sport shoes. So the American said, what are you doing? That is going to come, lion is going to come and he is going to catch you. He said, no, I am wearing my shoes so that I can run faster than you. Tum to nange pair daud rahe ho. Main shoes isliye pehen raha hu ki main sport shoes pehen ke tumse kahin zyada tez nikal jaunga aur tumse hamesha do ya teen steps aage rahunga. And when I will stay two or three steps ahead of you, the lion is going to come from behind and he will catch you and not me. I will go in the meanwhile. So the crux of the story was that you have to remain two or three steps ahead of others. It is such a competitive world. Don't lose any time. You have to work very, very hard. And it is a challenge. And I always say that if you labor hard here, then you can, you know, enjoy the fruits throughout your lifetime once you enter the civil service. So adapt to the changes and opportunities. Then clearly define structures. So in the or any organization that you work, you must make it clear that these are the structures, these are the essential things of the organization. Like Tata has one style, Reliance has another style, Wipro has another style. So different organization will have different types of structures, and therefore you must have a very clear defined structure if you want that organization to ultimately deliver. And finally, the well-known policies. The policy should be clear to the employees. So the important thing you must remember is that corruption or being honest is a very important thing. There is no doubt about it. But there is more than that. Only honesty is not sufficient. You have to be efficient also. So I'm going to tell you now one more aspect, and then probably we will come to the end of the session. So there is something called as fire triangle. And this is a very important concept which I'm telling you right now. Three things must be present at the same time to start fire. Three things must be present at the same time to start fire. Oxygen, heat, and fuel.
अगर ये तीन चीज नहीं होंगी तो आग नहीं लग सकती। इन तीन चीजों का एक साथ होना आवश्यक है। All these things must be present simultaneously. If you do not have oxygen, combustion will not take place. If there is not sufficient heat or spark, then you cannot raise the temperature beyond the ignition temperature. And thirdly, अगर fuel ही नहीं होगा तो आग किसमें लगाएंगे? तो तीनों चीजों का एक साथ होना आवश्यक है और यही तीन चीजें मिलाकर fire triangle बनाती है। तो kindly see the slide. These three things are called the fire triangle. So these three things, just like they are called the fire triangle, in the same manner, there is another thing called corruption triangle. So why I'm telling you these things is because it has got a deep connection with the ethics. In ethical governance, honesty and corruption, these are very important things which need to be debated. So oxygen, heat and fuel are called as fire triangle, and take any one of these three things out, and the fire will not take place. अगर आप तीनों में से कोई चीज ना मिले, मान लीजिए ऑक्सीजन ना मिले तो भी ना आग लगने लगेगी, हीट ना मिले तो भी आग नहीं लगेगी, और अगर कम मटेरियल नहीं है फ्यूल तो भी आग नहीं लगेगी। सिमिलरली देर इज ए कॉल्ड ए करप्शन ट्राइंगल। करप्शन ट्राइंगल भी एक ट्राइंगल होता है जिसमें जिस प्रकार से फायर ट्राइंगल की तीन साइड हैं, उसी प्रकार से कंबस्टिबल मटीरियल की जगह पर अवेलेबिलिटी और ऑक्सीजन की जगह पर अपॉर्चुनिटी है, और स्पार्क जो हीट है उसी जगह टेम्पटेशन ले लेता है। तो मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एथिक्स इन पब्लिक गवर्नेंस जो है उसमें प्रलोभन बहुत आते हैं, करप्शन करने के बहुत मौके आते हैं, और वहीं पर आदमी की परख और पहचान होती है कि जो आदमी स्ट्रांग रहता है, टेम्प्ट नहीं होता है, करप्ट नहीं होता है, वही प्रोग्रेस करता है। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि करप्शन ट्राइंगल जो है इसको पूरा करने के लिए इन तीन चीजों की आवश्यकता है एक साथ, और वो है अवेलेबिलिटी, अपॉर्चुनिटी और टेम्पटेशन। तो अवेलेबिलिटी क्या है? अवेलेबिलिटी मीन्स फंड्स। हर प्रोजेक्ट के अंदर कोई ना कोई फंड्स आते हैं, तो ये फंड्स जो है ये अवेलेबिलिटी, क्योंकि करप्शन किस चीज से होता है? फंड से ही तो होता है, फंड से होता है, डिसीजन से होता है, डिस्क्रिशन से होता है, तभी तो जो है अवेलेबिलिटी ऑफ पावर, अवेलेबिलिटी ऑफ फंड्स, दीज थिंग्स If they are not present, then corruption will not take place. पर government में ये चीजें होती ही हैं, private sector में भी ये चीजें होती ही हैं, क्योंकि funds होंगे ही होंगे, discretion होगा ही होगा, power होगा ही होगा। तो जब भी कभी ये चीजें होंगी तो ये जो है availability कहलाती है, और इस availability के कारण corruption होता है। जहाँ funds होंगे corruption होगा। दूसरा opportunity, opportunity का मतलब ये होता है जहाँ discretion छोड़ दिया जाए। So when you join the government service, it is important to for you to see that if you don't want corruption in your organization, you should not leave any space where there are chances of discretion. So wherever manipulation is possible, that is possible only when there is a discretion. So the tempted person tries to bend the rules. So the second part of the corruption triangle is opportunity, which means discretion. So discretion ko khatam karna zaruri hai अगर आप चाहते हैं कि करप्शन ना हो। और तीसरा ये इंपॉर्टेंट है, टेम्पटेशन। ये एथिक्स से रिलेटेड है, क्योंकि यही कनेक्शन मैंने क्यों फायर ट्रायंगल आपको दिखाया, क्योंकि फायर ट्रायंगल की तरह से करप्शन ट्रायंगल होता है, और करप्शन ट्रायंगल का एक जो सबसे महत्वपूर्ण है वो टेम्पटेशन। देखिए अगर अवेलेबिलिटी भी होगी, अपॉर्चुनिटी भी होगी, लेकिन अगर टेम्पटेशन नहीं है तो आदमी करप्ट नहीं होगा। यू सी इट इज लाइक दैट स्पार्क, जो हीट जो है ना, जो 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 फायर ट्रायंगल में हीट होती है वो यहाँ टेम्पटेशन होता है। टेम्पटेशन माने प्रलोभन, यही तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूं। अगर आपके संस्कार अच्छे होंगे, तभी मैंने कहा था ना कि एथिक्स आर कॉट, इफ यू कैच स्ट्रॉन्ग एथिक्स फ्रॉम योर पेरेंट्स और फ्रॉम योर टीचर्स, देन इवन इफ अवेलेबिलिटी एंड अपॉर्चुनिटी इज देयर, यू विल नॉट बी टेम्प्टेड, यू विल स्टिल रिमेन ऑनेस्ट। सो देयरफॉर You need to have ethical foundations. तो जब आपको मैंने गुरु नानक की कहा स्टोरी सुनाई, तो मैंने आपसे कहा कि पब्लिक सर्वेंट्स का सबसे इंपॉर्टेंट ये होता है कि वो एथिक्स का महत्व समझ सकते हैं और आगे भी फैला सकते हैं। तो इम्पॉर्टेंट, इट इज इम्पॉर्टेंट दैट यू रिमेन एथिकल सो दैट यू सबॉर्डिनेट्स रिमेन एथिकल। और आप एथिकल कहाँ से होंगे? जब आपको संस्कार मिले। तो ये अगर पैसे हों भी, मान लीजिए कि अधिकार भी है,
और रूल्स भी बेंड कर सकते हैं, लेकिन अगर आदमी को के पास एथिक्स होगा तो वो फिर भी करप्शन नहीं करेगा। ठीक है, वो कहेगा मेरे पास बहुत पैसा है, भगवान ने बहुत दिया है मुझे, आई डोंट नीड एनीथिंग। तो टेम्पटेशन प्लेज ए वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। तो गवर्नमेंट में इन ऑर्डर टू रिमूव करप्शन दीज आर द फॉलोइंग फोर स्टेप्स। नंबर वन, डिस्क्रिशन शुड बी रिमूव्ड, टेक्नोलॉजी शुड बी यूज्ड, ट्रेनिंग एंड एजुकेशन शुड बी डन, एंड वॉक द टॉक। दैट इज वॉट एवर यू से। तो दिस इज इंपॉर्टेंट दैट एथिकल फाउंडेशन। कई बार क्या होता है, एक जूनियर अधिकारी जिसके पास पैसे कम होते हैं लेकिन फिर भी वो करप्ट नहीं होता, और एक सीनियर अधिकारी जिसको कहीं ज्यादा सैलरी मिलती है वो करप्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि संस्कार की कमी है। उस सीनियर अधिकारी में संस्कार नहीं है, जूनियर अधिकारी में संस्कार है। वो कहता नहीं, जो भगवान ने मुझे सैलरी के माध्यम से दिया मेरे लिए काफी है, मैं अनएथिकल प्रैक्टिसेस में नहीं करूंगा। तो सच पीपल आर सेटिस्फाइड लॉट। इफ ए पब्लिक सर्वेंट स्टार्ट्स बिलीविंग इन दीज थिंग्स देन द करप्शन ट्रायंगल विल नॉट बी कंप्लीटेड एंड करप्शन विल नॉट टेक प्लेस। सो ऑनेस्टी बहुत इंपॉर्टेंट, बट ऑनेस्टी इज नॉट इनफ एज आई टोल्ड यू, एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट ऑनेस्टी ethics in the context of public servant is not limited to just being honest, but equally important is that you should be effective and efficient. So I come finally to what is required for all of you. There are three things which are required to make you an able and ethical officer, and these are called KSA. K stands for knowledge, S stands for skills, and A stands for attitude. The more the knowledge, the more the skills, and the more attitude. Attitude means correct attitude. And attitude may ethics happen. If you have ethical standards, if you have ethical upbringing, then you will be able to perform better. In fact, knowledge is what? Knowledge, kindly say, is know what. Skills is know how. And attitude is know why. So the synergy of these three, wherever they meet, that makes an able officer. So try to be an able officer. Attitude means four things: creativity, accountability, positivity, and ethics. So be an ethical person, acquire more and more knowledge, acquire more and more skills, and you will carry the organization much further. So this is how the India's transformation will take place. IT is equal to IT plus IT plus IT. On the left side is IT means India's transformation. On the right side, the first IT means information technology. The second IT means inspired training. More the training, more able you will be, and you will be able to bring about India's transformation. And the third IT is called inner transformation. So inner transformation is that ethics. If you bring about that inner transformation of being ethical, being creative, being positive, and being accountable, you can do wonders in that. So that brings me to the end of the lecture. I will just end with Mahatma Gandhi's quote, and that is a beautiful quote which I would like to mention here. And before that, let me say that you do not choose the day you enter this world. आप जिस दिन पैदा हुए आपको थोड़ी पता, वो आपने थोड़ी निश्चित किया है। यू डू नॉट चूज द डे यू एंटर द वर्ल्ड एंड यू डू नॉट चूज द डे यू विल लीव दिस वर्ल्ड। इट इज वॉट यू डू इन बिटवीन दैट मेक्स ऑल द। आप जिस दिन इस दुनिया धरती पर आए थे वो आपको नहीं मालूम था, ना आप जिस दिन जाएंगे वो भी आपको मालूम है, लेकिन इस बीच में जो करके जाएंगे वो आपके हाथ में। यू कैन मेक द डिफरेंस। So if you want to achieve anything, the destiny is in your hands. And if you want to achieve that thing, go ahead and achieve that. And Mahatma Gandhi said that you must care for the people, for the citizens, for the customers. A customer is the most important visitor on our premises. He is not dependent on us. We are dependent on him. He is not an interruption in our work. He is the purpose of it. जो भी सिटीजन आपके पास आए, पब्लिक सर्वेंट के सामने आए, इट इज इंपॉर्टेंट फॉर ए पब्लिक सर्वेंट दैट ही शुड अटेंड टू दैट कस्टमर। कस्टमर हियर मींस सिटीजन, नागरिक, फेलोमैन, कंट्रीमैन। वही फेलोमैन कंट्रीमैन जो अबू बिन आदम ने कहा था कि आई ट्राई टू बी हेल्पफुल टू द फेलोमैन।
And then he was found to be most close to the God, because God believes that if you are helpful to the other people, the other citizens, you are much more nearer to him than any other person. So this is what Gandhiji said, that a citizen, if he comes for a work, it is not an interruption in our work. He's the purpose of it. He is not an outsider in our business. He is part of it. Aapko kaam diya gaya hai aur janta ki seva. So he is not an outsider. Citizen jo aa raha hai kaam ke liye aa raha hai. We are not doing him a favor by serving him. Agar ye lagta hai kisi public servant ko ki main uski jo hai serve kar raha hu, main uske liye ehsaan us par chadha raha hu. No. He is doing us a favor by giving us an opportunity to do so. Hame uski madad karne ki ek opportunity de raha hai. और इस कारण से हमें जो है उसका जो एवज में जो हमें फल मिलेगा उससे संतुष्टि मिलेगी, खुशी मिलेगी. जीवन में जॉय मिलना बहुत आवश्यक है, हैप्पीनेस बहुत आवश्यक है. एंड हैप्पीनेस कम्स व्हेन यू हेल्प अदर्स. तो दिस इज व्हाट गांधी जी सेड. और याद रखिएगा कि कोई आदमी आपके पास जब आता है तो तीन कारणों से ही आता है, भाववश, अभाववश या प्रभाववश. आपके प्रति श्रद्धा भाव है इसलिए आ रहा है, कुछ अभाव है, कुछ कमी है जिसके लिए आपके पास आके आपकी मदद मांग रहा है, या आपके प्रभाव में है इसलिए आ रहा है. तो जब भी कभी आपके पास पब्लिक सर्वेंट के पास कोई आदमी किसी मदद के लिए आए तो उसको आउट ऑफ द वे जाकर हेल्प करनी चाहिए. दैट इज कॉल्ड एथिकल गवर्नेंस. थैंक यू सो मच. इट वॉज अ ग्रेट प्लेजर टॉकिंग टू ऑल ऑफ यू. आपका बहुत बहुत धन्यवाद. आपके साथ बात करके बहुत अच्छा.